President sir, please continue. Hi friends, it gives me great pleasure in welcoming more than 500 brothers and sisters who have logged in for this unique one of its kind of program. Let me tell you, yes, we chartered accountants are good in mathematical figures, but when it comes, they are not so conscious when it comes to their physical figures. And that's why, so keeping that in mind and looking down at the lockdown and remaining all in home and no activities, I think this program would immensely help all our chartered accountants. And let me now brief you a little bit of about JCF. JCF is a giant chartered accountant federation. We have seminars, we have conferences, we have lecture meetings, and we have everything to upgrade our members professionally. And now that's why we thought we should also have something different of unique, a physical upgradation also. For that, we have none other than Meenu Agarwal ji, a clinical nutritionist who is based in Singapore. I think Amrit ji is going to introduce you, but I just wanted to tell you that we have someone who is so renowned and so famous, and all the way from Singapore, she had taken out her time to guide us and to keep us healthy. So I would only say that keep yourself at home, keep safe, keep healthy. And over to Amrit ji for a introduction of Meenu Agarwal ji. Amrit ji. Amrit ji, Viraj ji. Yeah, I'm here. Yeah. Thank you, Pradeep bhai. Friends, yeah. Meenu ji is a clinical nutritionist based in Singapore, advising clients worldwide how to live healthy via food and lifestyle changes. She helps people manage medical conditions like diabetes, cholesterol, obesity, acidity, blood pressure, and other health issues with the food and nutrition. She regularly contributes to online and print media on health and nutrition. Friends, in these tough times, immunity is our first line of defense. We have to build immunity in our body as a means of defense. So this session, Meenuji will guide us to build, how to build immunity. Over to you, Meenuji. Thank you so much, Amritji. Thank you, Virajji. And thank you all the attendees who are present today to attend this webinar. Thank you for giving me this platform to reach out to you. As we all know, immunity is the first line of defense. I would like to also focus on one aspect of our lifestyle, Joe, which we, most of us, keep forgetting. Especially, I am also Indian, and we all are Indians now. We have a genetic DNA of not taking care of our health at the preliminary stage. Remember, prevention is always better than cure. और हम इंडियंस क्या करते हैं, हम लोग अपने आप को तब तक झेलते हैं जब तक कि बीमारी आके वो हद से ज्यादा नहीं बढ़ जाती, जबकि और तकलीफें एकदम एक्सट्रीम हो जाती है तब जाके हम डॉक्टर के पास जाते हैं. जब डॉक्टर बड़ा लंबा सा एक लिस्ट बना के देते हैं दवाई का और ट्रीटमेंट का, तब जाके थोड़ी नींद खुलती है कि अब हमारे हेल्थ का ध्यान रखना चाहिए. पर हकीकत यह है कि अगर हम शुरुआत में अपने लाइफस्टाइल को कंट्रोल करें, अपने खाने पीने का ध्यान रखें, अपने एक्सरसाइज लेवल का ध्यान रखें, या अगर समझ नहीं आ रहा है कहीं गलत कर रहे हैं तो एक न्यूट्रिशनिस्ट या डायटिशियन से कंसल्ट करें, तो शायद ये फ्यूचर में जो डॉक्टर विजिट फॉलोड बाय लंबी लिस्ट ऑफ मेडिसिन इंजेक्शन, इनकी जरूरत ही ना पड़े. सो ऑलवेज रिमेम्बर, प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर. हम लोग क्यूरेटिव ट्रीटमेंट पे जाते हैं, प्रिवेंटिव मेडिकेशन पे नहीं जाते. हम लोग प्रिवेंटिव तरीका अपनाते ही नहीं है. हालांकि ये नहीं कहूंगी कि 100% ऑफ इंडियंस आर नॉट डूइंग. यस, वी आर डूइंग. एंड मुझे लगता है ये जो अप्रोच है आप लोगों का, अभी जो आपने कहा कि CA फोरम जो है नंबर्स में बहुत एक्सपर्ट होते हैं बट हेल्थ पे ध्यान नहीं रखते. मेरे घर पे भी एक CA है, माई हस्बैंड इज अ CA हिमसेल्फ.
तो ये सारे दिन मैं भी उनसे बोलती रहती हूँ, यू गाइज आर वेरी गुड इन नंबर्स बट द मोमेंट इट कम्स टू हेल्थ यू गाइज आर जीरो. सो इट्स अ गुड इनिशिएटिव दैट यू गाइज हैव टेकन कि आज आप लोग एफर्ट दे रहे हैं और ये टाइम स्पेंड कर रहे हैं इस हेल्थ न्यूट्रिशन टॉक पे. सो लेट्स टॉक अबाउट इम्यूनिटी. इम्यूनिटी इज आवर फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस. तो पहले ये समझिए कि इम्यूनिटी हमारे जब हम पैदा होते हैं, व्हेन अ चाइल्ड इज बॉर्न, इम्यूनिटी उसके साथ इनबिल्ट शरीर में भगवान ने दी होती है, हमारे नेचर ने दी होती है, उसके साथ ही हम बिल्ट अप होते हैं. बट ये इम्यूनिटी कम क्यों हो जाती है ग्रेजुअली जब हम बड़े होते हैं? स्पेशली या तो हमारी लाइफस्टाइल कुछ गड़बड़ है, मतलब जो हमें नियमित तौर पर व्यायाम या एक्सरसाइज करना चाहिए वो हम नहीं करते, या सही खाना हम नहीं खाते. इसके अलावा अगर कुछ एक्सटर्नल फैक्टर है तो कुछ डिजीज है. आपने गौर किया होगा कि जिनको डायबिटीज होती है या हार्ट डिजीज होता है उनकी इम्यूनिटी, या जिनको कैंसर होता है या कोई और तरह की बीमारियां हो उनकी इम्यूनिटी नॉर्मल आदमी से कम हो जाती है. क्यों? क्योंकि उनकी बॉडी वल्नरेबल हो जाती है किसी भी डिजीज या इन्फेक्शन के. सो ऑलवेज रिमेम्बर इम्यूनिटी को हमें बढ़ाना है. Why? Because stronger immunity will protect your body from external infection and diseases. If in a worst scenario, if you get infected with any external disease element, including any viral attacks also, your immunity will help you to recover fast. In fact, you can compare a person with low immunity and a person with strong immunity. If both get infected with certain, suppose viral disease, a person with stronger immunity will recover faster and sooner as compared to a person with poor immunity. So we should try all our means and put all our effort towards building our body's internal immunity. So let's discuss what are the pointers to be kept in mind to boost our body's immunity. There are four factors which I will be focusing today, which will help us to improve our body's immunity. What are those four factors? The first to start with is eat the right food, sahi khana, and keep yourself well hydrated. Aur khub sara pani peena, apne aap ko achhi tarah se well hydrated, achhi tarah se hydrated rakhna. So the right food and well hydration will help you to boost your immunity. Second pointer is डू रेगुलर एक्सरसाइज, नियमित व्यायाम या एक्सरसाइज करना है. स्लीप वेल, 7 से 8 घंटे की साउंड स्लीप एट अ स्ट्रेच इज नीडेड. वी विल डिस्कस ऑल दिस पॉइंट्स इन डिटेल लेटर ऑन. एंड द फोर्थ बट नॉट लास्ट आई नो सीएस आर दे ऑलवेज गो especially the market of COVID. Put all our means to improve our stress. So let's start with the first element, food, khan. There are so many different nutrients. I will be focusing in my today's talk regarding the key. Okay. Can you see? There was some hindrance, I think, some network issue. So the main important key elements I will be discussing now. What are they? The first to start with is protein. Remember, when any virus attacks our body, it destroys and damages our cell, making our body very weak and fragile. Now, what are proteins? Proteins are the building block of our body. Protein does the job of recreating and healing of our cells, the cells which are damaged by the external attack. So protein does the job of building and recreating the cells, and thus it makes us stronger. So what is important? It is important to add adequate amount of protein in all our meals which we have on a daily basis. So try to ensure that your breakfast, your lunch, and your dinner, which are the three important meals of the day, must have good amount of good quality protein in your diet. So what are the good quality proteins?
Now we all know vegetarian protein, vegetarian source of protein is not containing all the 8 essential amino acids which are needed by human body. Why? Because it is not produced in our body. But we also should now, I would like to focus that, remember, vegetarian diet, and especially Indians, we are used to of eating diet as a, like, suppose when I say vegetarian diet, dals, pulses, legumes and beans. We don't just eat legumes or beans or dals as such in separate. How do we eat? Either we combine it with some chapati or some grain, could be rice or some millets. Kuch na kuch grains mix karke dale khate hain. Why? Kyunki iske piche ek ancient science hai. Our forefathers were very smart. They have all read nicely ki how to combine this protein sources so that you get essential amino acids. Why? Because vegetarian source of protein, jab hum bolte hain dale and beans, inme koi na koi essential amino acid missing hota hai. Now, the moment we combine this dals with some grain, whichever amino acid is missing here is balanced by the amino acid present in the grain group. So kya hota hai? The moment you mix, the complete protein is formed, which means our protein becomes good quality protein, which consists of all the 8 essential amino acids. So ensure ki protein jab hum khaye uske sath kuch acche amount mein good quality grains, whole grains khana chahiye. So what are the common sources of protein in our daily diet? Dairy, doodh ya doodh se bane hue koi bhi padarth, jaise milk, cheese, yogurt, curd, chhena, paneer, which is cottage cheese. Or try to have hormone free milk or organic milk if possible. Why? Because the locally available milk is usually injected with hormones, which is not very good for our body. Agar hormone free nahi milta hai, then at least koshish kariye ki dahi aaram se khate rahiye, doodh ki kami kar sakte hain. Because दूध का डायरेक्ट थोड़ा इम्पैक्ट होता है शरीर पे अगर ऑर्गेनिक नहीं है तो, बट योगर्ट इज गुड बिकॉज इट इज अ फर्मेंटेड फूड. सो एंश्योर यू आर हैविंग प्लेंटी ऑफ योगर्ट इन योर डाइट एंड ऑल्सो चीज, कॉटेज चीज विच इज पनीर. छेना भी ले सकते हैं विच इज फ्रेश छेना एट होम मेड. इसके अलावा तरह तरह की दालें, बीन्स जैसे छोला, राजमा, काबली चना या लाल चने, काले चने भी कहते हैं कुछ लोग, चावली, डिफरेंट वराइटीज ऑफ बीन्स, please add in your daily diet. Iske alawa, nuts like almonds, walnut, pistachios, cashew nuts, they also contribute good amount of protein in our diet. But ek cheez dhyan rakhe, nuts are also rich source of fatty acids. So zyada nahi kha sakte. Try to have handful of nuts, which means 10 se 15 nuts maximum in a day. Because they will provide you protein, but they will contribute and add on to your fat also. And remember, moderation is the key. So, ज्यादा नहीं, मॉडरेशन में खाएंगे जिससे कि हमें हेल्थ बेनिफिट भी हो और नुकसान ना हो. आफ्टर प्रोटीन आई वुड लाइक टू फोकस ऑन जिंक. जिंक कीप्स आवर इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग. इट एक्चुअली हेल्प्स इन हीलिंग आवर वुंड फास्टर. यू मस्ट हैव नोटिस, जिनको डायबिटीज होता है, देयर वुंड हीलिंग इज स्लोअर. अगर उनको कहीं कट जाता है या चोट लगती है तो उनके जो घाव भरने में या सूखने में ज्यादा वक्त लगता है एज कम्पेयर टू पर्सन हु इज नॉन डायबिटिक. Why? Because usually the zinc level in diabetes population is low. So remember, zinc is very important for healing of our wound. Not only healing, but it also supports normal growth of human body. Even ye bhi dekha gaya hai ki zinc intake has shown reduction in risk factors such as cancer, diabetes, and also certain heart diseases. So we must try all our means to add and maximize zinc intake in our daily diet. जिंक के बहुत सारे सोर्सेज हैं, लेग्यूम्स एंड बीन्स जैसे काबली चना या सफेद चने जिसे कहते हैं, बीन्स जैसे चावली या राजमा या ब्लैक आइड बीन भी मिलते हैं, ये सारे अच्छे सोर्स ऑफ जिंक हैं. इसके अलावा जिंक आपको मिल जाएगा पंपकिन सीड्स, सेसमे सीड्स, कैश्यू नट्स, आमंड, मिल्क, चीज में. थोड़ा बहुत जिंक आपको वीट में, मतलब गेहूं में, किनवा, राइस या ओट्स में भी मिलता है. पर ध्यान रखें, the best bioavailable source of zinc is via milk and cheese. मतलब जो zinc milk या cheese में होता है वो body बहुत अच्छी तरह से और आसानी से absorb करती है. But no matter, जो लोग lactose intolerant हैं या दूध हजम नहीं कर सकते, उनको घबराने की बात नहीं है. दूध या cheese के अलावा भी बहुत सारे sources मैंने बताए हैं.
इंश्योर कि आप उसको अपने डेली डाइट में रेगुलरली ऐड कर रही हैं, जिससे कि जिंक आपके बॉडी में बना रहे। इसके बाद, जिंक के बाद मैं फोकस करूंगी सेलेनियम। सेलेनियम इज अ पोटेंट एंटीऑक्सीडेंट, इट इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट। रिमेंबर, ह्यूमन बॉडी कीप जनरेटिंग फ्री रेडिकल्स एवरी नाउ एंड देन थ्रू आउट द डे एंड नाइट। ये फ्री रेडिकल्स हमारी बॉडी के ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को बढ़ाते हैं। Now, selenium helps reducing, lowering this oxidative stress in our body, which reduces the inflammatory condition and also enhances immunity. So, selenium is very important. It also helps reducing the cancer or carcinogenicity in our body by reducing the oxidative stress in the body. Unfortunately, not many dietary sources of selenium are present in vegetarian source. Few are there. But one excellent source is Brazil nuts. Brazil nuts is a rich source of selenium. 3 to 4 Brazil nuts in your daily diet can help you. Apart from Brazil nuts, spinach contains very little amount of selenium too. Those who are suffering with thyroid disorder, their selenium is usually low. And remember that they must supply their bodies enough amount of selenium in regular dosage. If आप वेजिटेरियन हैं और सेलेनियम, सपोज ब्राजील नट्स यू आर इनटॉलरेंट टू, सो एंश्योर दैट यू स्पीक टू योर जनरल फिजिशियन और योर हेल्थ केयर प्रोवाइडर, सो दैट दे कैन एंश्योर, दे कैन प्रोवाइड यू सम मल्टीविटामिन सप्लीमेंट और सेलेनियम सप्लीमेंट। मस्ट एंश्योर यू आर गेटिंग योर सेलेनियम सप्लाईज ऑन अ डेली बेसिस। सेलेनियम हेल्प्स इंप्रूविंग थायरॉयड कंडीशन और थायरॉयड फंक्शन, और इन जनरल जिनको थायराइड नहीं भी है उनको भी सेलेनियम चाहिए। बट रिमेंबर, डू नॉट ट्राई टू गेट योर सेलेनियम एज अ सेपरेट सेलेनियम सप्लीमेंट। ऑलवेज ट्राई टू हैव सेलेनियम एज अ पार्ट ऑफ योर मल्टीविटामिन सप्लीमेंट। व्हाई? बिकॉज सेलेनियम इज अ ट्रेस एलिमेंट, इट इज नीडेड बाय योर बॉडी इन वेरी स्मॉल अमाउंट। ज्यादा हो जाएगा तो टॉक्सिसिटी भी हो सकती है। सो एंश्योर यू मस्ट डिस्कस विद योर हेल्थ केयर प्रोवाइडर बिफोर डिसाइडिंग द डोसेज। After selenium, the next element is iron. Iron is a very important element in our body. We all know how many functions, there are different variety of functions which iron do in our body. But I would like to focus in one of the most important function of iron right now. The heme form of iron combines with globulin to form hemoglobin. And this hemoglobin carries oxygen which is generated in the lungs, trapped in the lungs. And it takes that oxygen from lungs and transports to different cells, to different parts of our body. Not only does it transport oxygen from lungs to the different cells of the body, but also it carries the carbon dioxide generated in those cells and takes it back to the lungs for purification. This is one of the major functions of iron. Apart from that, iron does various of multiple functions. Now, I would like to focus on the various sources of iron. In vegetarian diet, iron sources are plenty. Like all the lentils, pulses, beans, they provide good amount of iron. Dark green vegetables, they also provide you iron. Also, leafy vegetables are good source of iron. Apart from that, nuts like almonds, pistachios, peanuts, these are also good source of iron. And dry fruits like dry apricots are also good source of iron. So ensure that we are clubbing good amount of iron resource in our daily diet. But the only problem with iron resource is, since it is a vegetarian source of iron we are talking about, this comes with phytates. And phytates are the substance which hinders absorption of iron in our body. So there are two ways by which we can target to maximize our iron in the body via dietary intake. Wo kya hai? Pehla, whenever you eat your main meals, जहां दालें और सब्जियां हम खा रहे हैं जिससे हम आयरन टारगेट करते हैं, try to add fresh lime juice, थोड़ा नींबू का जूस, fresh juice खाने में add कीजिए। कब? Just खाने के पहले, पकाते वक्त नहीं। खाना खाने के just पहले, 2 मिनट पहले नींबू का रस मिक्स करके फिर खाइए अपनी दालों को या सब्जियों को। क्यों? क्योंकि नींबू में विटामिन सी होता है और ये विटामिन सी विल हेल्प बेटर अब्सॉर्प्शन ऑफ आयरन फ्रॉम योर फूड। एक तो ये हुआ, और दूसरा, हम लोग इंडियन डाइट में जनरली देखते हैं, हम लोग दही का इस्तेमाल बहुत करते हैं खाने के साथ,
जब हम दाल सब्जी खा रहे तभी साथ ही दही भी ले लेते हैं। तो कोशिश करिए कि दही को या तो हम आधे घंटे बाद खाएं या आधे घंटे पहले खाएं। वो क्यों? दही इज अ रिच सोर्स ऑफ कैल्शियम। एनी डेयरी इज अ रिच सोर्स ऑफ कैल्शियम। कैल्शियम के प्रेजेंस में आयरन अब्सॉर्ब नहीं होता ठीक से। सो अगर हम कैल्शियम रिच फूड दूध या दही को आधे घंटा पहले खा लें या आधे घंटा बाद में खाएं, सो इट विल हैव जीरो इम्पैक्ट ऑन द फूड, ऑन द आयरन कंटेंट ऑफ द फूड। तो क्या होगा, जो आयरन है फूड में वो बेटर अब्सॉर्ब होगा, और जब हम कैल्शियम रिच खाना खाएंगे तो वो भी अब्सॉर्ब होगा। बिकॉज आवर टारगेट इज टू मैक्सिमाइज द न्यूट्रिएंट अब्सॉर्प्शन फ्रॉम द फूड व्हाट वी एट। और एक चीज ध्यान रखें, आयरन इनटेक इज वेरी क्रूशियल एंड इम्पॉर्टेंट फॉर फीमेल, स्पेशली द पीरियोडिक एज फीमेल, क्योंकि ड्यूरिंग एवरी मंथ पीरियड्स टाइम आयरन लॉसेस बहुत होता है। सो इंश्योर दैट फीमेल्स इन विद इन पीरियडिक एज मस्ट एड और रिच आयरन रिच डाइट इन देयर डेली डाइट। और उनको ये भी आदत बनानी चाहिए कि वो थोड़ा नींबू का रस एड करके खाएं। Those who have intolerance towards lime juice या नींबू का रस से, they can also have a fruit which is rich in vitamin C, can be a guava or an apple or some citrus fruits like mosmi या orange before 10 minutes before your main meal. This will also help. This vitamin C of that fruit will also help better absorption of iron from their diet. Try adding as many iron-rich sources you can add in your daily diet. After these minerals and proteins, I would like to focus on the importance of vitamins in our diet to boost immunity. So first in the series is vitamin A and vitamin C. I would like to focus, क्या रोल है इनका? Vitamin A and C दोनों ही हमारे immune defense system को support करते हैं, हमारे cellular function को support करते हैं. Vitamin C, A, let's start with vitamin A. What exactly it does? ये सिर्फ इम्यूनिटी को सपोर्ट नहीं करता, बल्कि वी ऑल नो दैट विटामिन ए आल्सो सपोर्ट्स अवर आई हेल्थ। नाउ वी ऑल कैन सी द आउटर लेयर ऑफ आवर स्किन, दिखती है ना ऊपर से स्किन। सिमिलरली देयर इज द इनर लेयर विद इन आवर बॉडी व्हिच इज कॉल्ड इनर म्यूकोसल लेयर, जो दिखती नहीं है खुली आंखों से। नाउ द इनर म्यूकोसल लेयर इज द लेयर व्हिच रिलीजेस ऑल एंजाइम्स एंड जूसेस, डाइजेस्टिव जूसेस इन आवर सिस्टम। अगर उसका हेल्थ अच्छा नहीं होगा तो कितना भी अच्छा खाएंगे, डाइजेशन विल नॉट टेक प्लेस प्रॉपरली। एंड इनर म्यूकोसल लेयर हेल्थ इज टेकन केयर बाय दिस विटामिन ए। सो बेटर द कंजम्पशन ऑफ विटामिन ए विल इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ द इनर म्यूकोसल लेयर। सो व्हाट आर द सोर्सेज ऑफ विटामिन ए? जितने भी कलरफुल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल होते हैं ना, ये लाल, पर्पल, पिंक, येलो, ऑरेंज, दीज ऑल सिग्निफाइज विटामिन ए कंटेंट, like carrot, sweet potato, beetroot, bell peppers, mango. These are rich sources of vitamin A. So try and eat the more different colorful fruits and vegetables you can get around you in your daily diet. Now talking about vitamin C, we all know it is a potent antioxidant. जब भी किसी को सर्दी खांसी जुकाम होता है, हमारे vitamin C का intake हम बढ़ाने के लिए बोलते हैं। Why? Because this helps improving our antibodies and improves our cellular function to fight against that infection. Now, vitamin C ke bahut sare sources hai. All citrus fruits are rich with vitamin C. Whether it is lime, sweet lime, orange, mosmi, berries, kiwi, or even vegetables like broccoli, gooseberries, which is amla, or guava. Guava is one of the best source because एक मीडियम साइज ऑफ गुआवा इनटेक इज नॉट वेरी डिफिकल्ट, एंड वन मीडियम साइज ऑफ गुआवा कैन सफाइस 70 to 75% ऑफ विटामिन सी रिक्वायरमेंट ऑफ अ डे। सो वी कैन जस्ट मिक्स एंड मैच एंड एंश्योर दैट वी आर एडिंग दीज डिफरेंट कलरफुल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स इन अवर डेली डाइट। रिमेंबर ऑल्सो टू एड एटलीस्ट 5 सर्विंग्स ऑफ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स ऑन अ डेली बेसिस। अब जो 5 सर्विंग की बात कर रही हूं तो ये ध्यान दीजिए कि 1 सर्विंग साइज इज लाइक अ साइज ऑफ अ टेनिस बॉल। मतलब एक मीडियम एप्पल या एक मीडियम गुआवा या एक ऑरेंज इज योर 1 सर्विंग। सो 2 से 3 फ्रूट्स खाना बहुत डिफिकल्ट नहीं है, और 2 से 3 कटोरी सब्जी एक दिन में खाना भी बड़ी बात नहीं है। तो कोशिश कीजिए कम से कम 5 सर्विंग्स टुगेदर ऑफ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स इन अ डे। और जब हम ये 5 सर्विंग्स फोकस करेंगे तो ये भी ध्यान दें कि कम से कम 3 to 4 डिफरेंट कलरफुल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल वी मस्ट ट्राई एंड टारगेट टू हैव डेली।
Why? Because different colors signifies different set of antioxidants, different sets of minerals and different sets of vitamins. More the merrier. कोशिश करते हैं, आराम से हो सकता है, 3 से 4 कलर ऐड करना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है. अच्छा, विटामिन ए एंड सी के बाद मैं एक और विटामिन के बारे में बात करना चाहूंगी, दैट इज विटामिन डी. अनफॉर्चुनेटली उसका कोई डाइटरी सोर्स नहीं है हमारे पास, बट विटामिन डी हमें सनलाइट से मिल जाता है, बट काफी नहीं है. 2 घंटा रोजाना, 2 घंटा अर्ली मॉर्निंग सनराइज के बाद जो सनलाइट होती है उसका डायरेक्ट एक्सपोजर करिए, तो कुछ हद तक विटामिन डी जनरेट होता है हमारे बॉडी में, बट वो काफी नहीं है. लेवल ब्लड रिपोर्ट्स की जो लैब रिपोर्ट्स होती है उनका जो लेवल होता है वो 30 to 100 दिखाता है, बट आइडियली आई विल सजेस्ट ट्राई टू मेंटेन अ लेवल बिटवीन 50 to 60 टू गेट ऑप्टिमम बेनिफिट ऑफ विटामिन डी. विटामिन डी की कमी से इम्यूनिटी हैम्पर होती है. विटामिन डी कम होगा तो हमारा बोन हेल्थ हैम्पर होता है, क्योंकि कैल्शियम जो हम खाने से खाते हैं वो ढंग से अब्सॉर्ब नहीं होता, ढंग से डिपॉजिट नहीं होता. Not only this, vitamin D acts as a pro-hormone in our body. इसकी deficiency से heart health impact होता है, diabetes trigger हो सकती है, plus मोटापा भी बढ़ता है. So try and ensure that हमारा vitamin D level ठीक है. रही बात कैसे बढ़ाएंगे, एक तो धूप के exposure से और दूसरा साधारण सा easy तरीका है supplement. Vitamin D के आसानी से tablets, sachets, capsules मिलते हैं market में. अपने डॉक्टर या अपने डायटिशियन से डिस्कस करें, एक ब्लड टेस्ट करा के रिपोर्ट देखें क्या लेवल है, उसके हिसाब से वो आपकी डोज सेट कर देंगे एंड इंश्योर कि आपको खा रहे हैं. इससे आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ेगी और बाकी हेल्थ को भी सपोर्ट मिलेगा. प्लस जो कैल्शियम चाहिए, हड्डियों की हेल्थ बहुत जरूरी है, क्योंकि जितना स्ट्रांग हमारा हड्डियों का ढांचा होगा उतनी ही अच्छी हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ होगी इन लेटर एजेस. सो कोशिश करें अभी से अपनी हड्डियों को मजबूत रखें एंड अपनी इम्यूनिटी को भी बरकरार रखें. आफ्टर दिस मिनरल्स, वाइटामिन एंड प्रोटीन, आई वुड लाइक टू फोकस एंड शेयर इम्यूनिटी बूस्ट पाउडर मिक्स रेसिपी. दिस नीड्स ओनली 5 इंग्रेडियंट्स टू प्रिपेयर अ पाउडर. प्लीज नोट डाउन, सिनेमन पाउडर या दालचीनी का पाउडर. याद रखें यहाँ पे कि अगर श्रीलंकन सिनेमन, जो कि सीलोन सिनेमन भी कहलाती है, रोल्ड सिनेमन भी बोलते हैं इसको, वो मिले तो बेहतर है. दालचीनी का पाउडर 1/3 teaspoon, नाइजेला सीड्स पाउडर, कलौंजी भी कहते हैं नाइजेला सीड्स को, कलौंजी का पाउडर 1/2 teaspoon, कैरम सीड्स पाउडर, अजवाइन सीड्स भी कहते हैं, अजवाइन कहते हैं कैरम सीड्स को, सो कैरम सीड्स पाउडर 1/2 teaspoon, ऑर्गेनिक टर्मरिक पाउडर. ध्यान रखें ऑर्गेनिक टर्मरिक पाउडर ही लें, लोकली जो टर्मरिक हल्दी मिलती है वो बहुत एडल्टरेटेड होती है, सो एटलीस्ट कोशिश करें कि अगर ऑर्गेनिक मिले तो बेहतर है, प्योर होगी. 1/2 चम्मच ऑर्गेनिक टर्मरिक पाउडर एंड क्रश्ड ब्लैक पेपर, काली मिर्च या गोल मिर्च भी कहलाती है, काली मिर्च का पाउडर 1/3 teaspoon. ये 5 पाउडर को अच्छी तरह से मिक्स कर लें. इसमें से, इस मिक्सचर से टेक 2 teaspoon ऑफ दिस मिक्सचर एंड एड 1/2 teaspoon of either organic ghee or virgin coconut oil and add 1/2 teaspoon of manuka honey UNF 10 plus. ध्यान रखें manuka honey UNF 10 plus, ज्यादा नहीं, UNF 10 plus only. अगर manuka honey की availability नहीं है तो organic honey भी इस्तेमाल कर सकते हैं. Mix 1/2 teaspoon of organic honey and it will form a paste like consistency. Chyawanprash जैसा एक thick mixture बनेगा. आइडियली एम्प्टी स्टमक डेली ये 2 चम्मच का मिक्सचर रोज लीजिए. यू विल स्टार्ट सीइंग अ बेनिफिट विद इन 10 to 12 डेज ऑफ हैविंग इट. दिस इज अ स्ट्रॉन्ग मिक्सचर एंड इट इज वेरी बेनिफिशियल, इवन चिल्ड्रंस कैन हैव इट. सो आफ्टर दिस मिक्सचर आई वुड लाइक टू फोकस ऑन सर्टेन इनग्रेडियंट्स, सर्टेन स्पाइसेस एंड कॉन्डिमेंट्स विच आर इजिली एंड रेडिली अवेलेबल इन अवर किचन. सो फर्स्ट उसमें सीरीज में मैं फोकस करना चाहूंगी गार्लिक के बारे में. गार्लिक इज वेरी स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट. क्यों? गार्लिक के अंदर एक कंपाउंड होता है विच इज कॉल्ड एलिन. जब हम गार्लिक को च्यू करते हैं या क्रश करते हैं, गार्लिक गेट्स, दिस एलिन गेट्स कन्वर्टेड इनटू एलिसिन. एलिसिन इज अ सल्फर बेयरिंग कंपोनेंट. वो एलिसिन इज सच अ पोटेंट, इतना स्ट्रॉन्ग एलिमेंट है, इतना स्ट्रॉन्ग कंपाउंड है कि वो व्हाइट ब्लड सेल की जो फाइटिंग कैपेसिटी होती है उसको एलिवेट कर सकता है. मतलब इट कैन इंक्रीज द व्हाइट ब्लड सेल्स फाइटिंग मैकेनिज्म एंड कैपेसिटी. एंड वी ऑल नो व्हाइट ब्लड सेल्स आर द फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस ऑफ आवर इम्यूनिटी.
So that thus we know that garlic is so important. It also shows effective role in managing blood pressure, cholesterol, cold, flu, and certain general infections. So try to add garlic if possible in all your vegetable preparation, noodles, stir fries, soups, and stews. And jo log garlic ko raw chew karke kha sakte early morning will be excellent. एक पॉड वन पॉड सिंगल कली जो होती है गार्लिक की उसको च्यू करके खाइए ल्यूक वार्म वाटर के साथ. अगर डिफिकल्ट लगता है यू कैन ऐड हाफ टी स्पून ऑफ ऑर्गेनिक हनी अलोंग विद इट. फिर भी अगर किसी को डिफिकल्ट लगता है अर्ली मॉर्निंग एम्प्टी स्टमक में ये खाना, यू कैन ट्राई हैविंग इट इन मिड मॉर्निंग. यस, मिड मॉर्निंग इज द टाइम व्हेन योर बॉडी इज पार्टली एम्प्टी, व्हेन योर स्टमक इज पार्टली एम्प्टी. दैट इज द टाइम बिटवीन योर ब्रेकफास्ट एंड योर लंच. फिर भी मैंने देखा है कई लोगों को ये गार्लिक च्यू करके खाना बहुत डिफिकल्ट लगता है. डोंट वरी, ट्राई टू ऐड गार्लिक इन योर सूप्स एंड स्टूज. आफ्टर गार्लिक आई वुड लाइक टू फोकस ऑन द नेक्स्ट स्पाइस विच इज सिनेमन. सिनेमन यानी दालचीनी. इट इज अ रिच एंटी ऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी सब्सटेंस. ये हमारी इम्यूनिटी तो बूस्ट करती है, साथ साथ इन्फ्लेमेटरी क्रॉनिक हेल्थ कंडीशंस को भी रिमूव करती है. क्रॉनिक हेल्थ डिजीजेस जो कि इन्फ्लेमेशन से रिलेटेड हैं उनको भी ठीक करने में काफ़ी हेल्प करती है. सिनेमन को बहुत आसानी से हम अपनी डेली डाइट में डाल सकते हैं. एक बहुत आसान तरीका है, हैव इट एज सिनेमन टी. मतलब 1 teaspoon ऑफ सिनेमन पाउडर और हाफ टी स्पून अगर सिलोन सिनेमन है तो हाफ टी स्पून, बिकॉज दैट्स वेरी स्ट्रॉन्ग. और लोकल सिनेमन है तो फिर 1 teaspoon इन 1 cup ऑफ वाटर उसके साथ उबाल लें एंड फिर छान के उसको पी सकते हैं. It is very light and soothing. This can be an excellent post-dinner drink. This helps boosting your immunity and also your metabolism. So those who think they need to lose weight, they can also start having cinnamon tea because it is a fantastic immunity booster and metabolism booster. इसके अलावा cinnamon को हम हमारी जो regular चाय है, देसी चाय है जो हम बनाते हैं, दूध की चाय या black tea भी, उसके अंदर एक पिंच सिनेमन ऐड कर सकते हैं. इसके अलावा एक कॉन्कॉक्शन है जो कि हम सिनेमन, जिंजर, नाइजेरिया सीड्स पाउडर और ब्लैक पेपर पाउडर को मिक्स करके 1 cup पानी के साथ उबाल सकते हैं. जब उबल जाए छान लीजिए, उसमें थोड़ी सी ऑर्गेनिक हनी आधी चम्मच और फ्यू ड्रॉप्स ऑफ लाइम जूस डाल के पीजिए. दिस इज एन एक्सेलेंट कॉन्कॉक्शन, अच्छा काढ़ा है. इससे भी कोल्ड कॉफ फ्लू में काफी रिलीफ होती है. इसके बाद में फोकस करना चाहूंगी इंपॉर्टेंस ऑन नाइजेरिया सीड्स कलौंजी. Nigella seeds has shown very good result in any viral diseases and viral infections. So it also strengthens our immunity and it can easily be had as a tempering in vegetables, stir fries mein dal sakte hain, also in our immunity boost powder mix ka ek component hai ye. Aur jo kadha maine abhi suggest kiya uske roop mein bhi le sakte hain. Koshish kijiye jaise bhi hum dal sake usko apne daily khane mein dale, chahe sabziyon ke tadke mein, chahe dal ke tadke mein. Just try to add it and enjoy your Nigella seeds benefit. Nigella seeds के अंदर एक एंजाइम होता है which is called Nigella sativum, which is a very strong enzyme which has shown excellent result in certain cure for certain viral diseases previously. अभी भी इसको लेके काफी रिसर्च चल रही है कि शायद कोविड में इसका फायदा हो जाए, because it is a excellent source fighting and combating with viruses. So let's see what the result comes. Try adding Nigella seeds in your daily diet. After Nigella seeds, I would like to focus on carom seeds, ajwain. Ajwain is a very good antioxidant. Not only antioxidant, it is packed with antibacterial properties. It helps fighting against any seasonal flu or any other seasonal infections also. Iske alawa, ajwain seeds are also very good in fighting any digestive disorders. Usually this home locked condition where movement is less, people are suffering with certain digestive issues, indigestion has become a common problem. Those who think they are suffering with any sort of indigestion, they can start chewing 1 tablespoon of carom seeds or ajwain seed with a pinch of table salt after every meal. Yes, after every meal, try chewing this. Within few seconds of chewing only you will start feeling a difference in your body. It gives immediately relief. Ajwain seeds or carom seeds is a storehouse of digestive juices and enzymes. Ensure you are adding it to your vegetables as temperings in your curries. And also ajwain seeds can be have as ajwain chai, which means you can boil ajwain seeds with a cup of water, you can strain and just drink it. Or with digestive disorders, just chew carom seeds with a pinch of table salt. After ajwain seeds, I would like to focus on our magic powder, turmeric.
We all know haldi, how important and how strong and anti-infectious it is. The first line of the slide itself is self-explanatory. It increases the immunomodulating capacity of our body. Yes, the immunity can be modulated. The capacity of modulation of immunity is increased by turmeric. So what are we waiting for? We can add turmeric in all our stir fries. Jo bhi khana ghar mein banta hai, usually we add turmeric. Try adding a little bit more now. But remember, turmeric worked best when we had it in combination of little bit of black pepper powder and few drops of either organic ghee or organic coconut oil. So koshish kariye, isko add karke lijiye, bahut benefit milta hai. Garam doodh ke saath haldi mix karke bhi lete hain for any flu, congestion or cough. If possible, add a pinch of black pepper too to get the real benefit of turmeric. After these food elements, I would like to focus on our second element towards boosting our body's immunity, that is sleep. Sound sleep of 7 to 8 hours at a stretch is recommended. Good quality sound sleep helps us in reducing our stress level, and also it improves our body's healing power. It also helps in building antibodies and cells to fight against any infection. Abhi neend जिनको नहीं आती है वो भी एक इश्यू है. थोड़ी ध्यान दीजिएगा, गौर कीजिएगा. जिनको नींद नहीं आती, बिकॉज आई एम सीइंग इंसोम्निया हैज बिकम इशू दीस डेज. स्पेशली पीपल आर नॉट फॉलोइंग एनी डिसिप्लिन्ड रूटीन. कभी भी सोते हैं, कभी भी उठते हैं, रात में देर तक जगते हैं. ट्राई नॉट टू डिस्टर्ब विद योर बायोलॉजिकल क्लॉक. सोने की फिक्स टाइम रखिए, डिले मत कीजिए. एंड इंश्योर कि कोई भी डिजिटल गैजेट, चाहे वो आपका मोबाइल हो, लैपटॉप हो या टीवी हो, उसको एटलीस्ट 1.5 hours before your bedtime, please switch off or keep it away from yourself. Why? Because these digital pixels keeps your subconscious brain awake even for 1 to 2 hours. So that will delay your sleep cycle. किसी किसी को light music सुनने में आराम मिलता है, किसी को paper book reading करके नींद आती है. Try and ensure do this media, like whether it is a music therapy or book reading, but paper book, not any digital gadget. Try and do all means by which we can improve our sleep. और ध्यान दें कि जो लोग एक्सरसाइज नहीं करते बिल्कुल सारे दिन, बैठे बैठे काम करते, उनको भी नींद आने में तकलीफ होती है. क्योंकि नींद, स्लीप इज अ क्वोशेंट ऑफ फिजिकल फटीक एंड मेंटल फटीक. दिमाग तो थक जाता है सारे दिन बैठे बैठे काम करके, बट शरीर नहीं थकता बैठे बैठे. सो नेक्स्ट एलिमेंट क्या है हमारा? एक्सरसाइज. शरीर को थकाना भी बहुत जरूरी है. ध्यान रखें 30 to 45 minutes of cardiovascular exercise daily is needed. If possible, try to do strength or resistance training 2 to 3 days in a week. एक हफ्ते में 2 to 3 times additional strength and resistance training, या some free weights or body weight exercises, या yoga या pilates. बट ध्यान रहे, रोजाना 45 मिनट ऑफ सम कार्डियोवास्कुलर एक्सरसाइज. घर के अंदर भी की जा सकती है ये एक्सरसाइजेस. इंटरनेट इज फ्लडेड एंड लोडेड विद वीडियोस ऑफ एक्सरसाइज. आप अपना चूज कीजिए जो आप कर सके एंड शुरू कीजिए. और एक ध्यान रखिए, रेगुलर डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज एंड ऑल्टरनेट ब्रीदिंग एक्सरसाइज इम्प्रूव्स आवर लंग कैपेसिटी एंड ऑल्सो इट इम्प्रूव्स आवर ऑक्सीजन इनटेक ऑफ द बॉडी. सो दैट इज वेरी हेल्पफुल. कोशिश कीजिए, अगर ज्यादा नहीं तो कम से कम 5 मिनट्स ऑफ दिस डीप ब्रीदिंग एंड रेगुलर अल्टरनेट ब्रीदिंग एक्सरसाइज इमीडिएटली आफ्टर वंस यू आर अवेक, एंड 5 मिनट्स जस्ट बिफोर यू गो टू बेड. ध्यान रहे, व्हेन वी एक्सरसाइज आवर बॉडी रिलीजेस अ हार्मोन कॉल्ड एंडोर्फिन्स. एंडोर्फिन इज अ हैप्पी हार्मोन. इट ऑल्सो हेल्प्स रिड्यूसिंग ओवरऑल स्ट्रेस लेवल ऑफ आवर बॉडी. सो एक्सरसाइज करने के बाद हमेशा एक अच्छा सा फीलिंग आती है. दैट इज बिकॉज ऑफ दिस हार्मोन एंडोर्फिन. सो एक्सरसाइज के कितने बेनिफिट है, आपका बॉडी तो फिट रह रहा है, बट उसके साथ साथ आपकी नींद की लेवल भी, स्लीप लेवल भी इंप्रूव हो रही है. इसके साथ साथ और क्या हो रहा है? चूंकि नींद भी अच्छी आ रही है और एक्सरसाइज भी हो रही है, साथ साथ हमारा स्ट्रेस लेवल एंड एंग्जाइटी लेवल कम हो रहा है. दिस होम लॉकडाउन कंडीशन, बिजनेस इज हैम्पर्ड, पीपल आर गेटिंग मोर एंग्जियस, एंग्जाइटी लेवल, स्ट्रेस लेवल बढ़ रहा है सबकी लाइफ में. सो वी मस्ट कैच अप ऑन डूइंग रेगुलर एक्सरसाइज एंड गेट अ साउंड स्लीप to improve our stress in our daily life. कुछ भी means करने हैं, कोशिश करनी है, सारे means करने की जिससे हमारा stress हम reduce कर सके. हम भाग तो नहीं सकते, but चाहे yoga करिए, meditation कीजिए, deep breathing कीजिए, but try whichever works for you. Certain tips before we close today's discussion. Start your day with warm water. If possible, add
few drops of lime juice. Squeeze lime juice on cooked food before you eat. This will help improving your iron absorption from the food. Add prebiotics like legumes and beans, dale ya chole ya rajma jaisi cheeze, khaiye apne diet mein ye prebiotics hain, and probiotics like fermented food. Idli, dosa, utpam, dhokla, tofu, taho, ya tempeh, ya kimchi. These are all fermented food. ये प्रीबायोटिक्स एंड प्रोबायोटिक्स अगर हम डेली डाइट में डालेंगे तो हमारे गट का हेल्थ इंप्रूव करता है. यस, प्रोबायोटिक्स एंड प्रीबायोटिक्स इंप्रूव्स आवर गट हेल्थ एंड वी ऑल नो जो हम खाना खाते हैं उसके न्यूट्रिएंट्स का अब्सॉर्प्शन हमारे गट में होता है. सो टू इंप्रूव न्यूट्रिएंट अब्सॉर्प्शन आवर गट हेल्थ हैज टू बी इंप्रूव एंड एडिशन ऑफ दीज फूड्स विल हेल्प यू टू डू सो. अगेन अ रिमाइंडर, 5 सर्विंग्स ऑफ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स टुगेदर इन अ डे इज हेल्पफुल. ट्राई एडिंग डिफरेंट वैरायटी ऑफ कलर इन योर डाइट. Eat vitamin A rich foods like carrot, mango, papaya, sweet potato, bell peppers, etc. Eat vitamin C rich food like guava, amla, lime, orange, sweet lime, bell peppers, tomatoes, kiwis. Have lots of warm fluids like green tea, fennel seeds tea, lime tea, ya ajwain chai, ya cinnamon tea. Many people are not very prone of having enough water every day. कई लोग पानी पीना भूल जाते हैं. पानी तभी पीते हैं जब बहुत प्यास लगती है तब. अगर आपको लगता है आप उनमें से हैं तो जस्ट सेट अलार्म्स और रिमाइंडर्स ऑन योर मोबाइल और योर डेस्कटॉप और लैपटॉप सो दैट हर आधे घंटे के बाद आप उठिए, अपना एक ग्लास भर के पानी लाइए. कुछ या तो वार्म फ्लूइड्स या क्लियर सूप्स कुछ भी पी सकते हैं. कुछ नहीं हो तो कम से कम अपना पानी का ग्लास भर के लाइए और उसे पीजिए. कोशिश कीजिए 3 से 3.5 लीटर पानी हम रोजाना पिए. वेल हाइड्रेशन इज द नीड ऑफ द टाइम. And also add herbs and spices like ginger, turmeric, garlic, oregano, thyme must be added. We try adding as many as we can in our daily food. Giloy juice is also beneficial in boosting our immunity. Giloy juice is available in market ready-made, and also we can boil giloy with water and strain and drink the juice. Having this 30 ml daily can give you good benefit. Vitamin A, vitamin C, vitamin D, E, iron, zinc, selenium, and omega-3 are very rich source and helpful in boosting our immunity. Rich source of omega-3 can be chia seeds and flax seeds. 1 tablespoon of chia seeds a day or 1 tablespoon of flax seeds a day can help giving boosting our omega-3 fatty acids. Also, walnuts provides us some bit of omega-3 fatty acids. So, add walnuts in your daily diet. Again, a reminder, regular deep breathing exercise like pranayama, it is very useful. And sound sleep of 7 to 8 hours at a stretch is important. Thank you, everybody, for listening to me. I'm ready to take all your questions. Feel free to put your queries. I'll request the participants to please ask some questions. Ma'am, there are some in the question box, if you could just see it. Okay, let me just open. There are 2-3 people written. I'm not audible. Was I not audible? No, ma'am. You are audible very much. Thank you. Milk, somebody has put question mark. I don't understand what the question mark means here. For milk, I have suggested preferable is the hormone-free milk. And those who don't drink milk, it's okay. You can avoid milk. There are other sources like pulses, beans, dale hain, beans hain, chole, rajma, chane hain. Aur hamare tarah tarah ki dale hain. Unko aap regular food mein khaiye to provide protein to your body. There is a question. Ayurveda suggests to avoid milk. Now, dekhiye, Ayurveda ke suggestions bahut saare hain. It is helpful, but Ayurveda tabhi pura follow kijiye jab aap puri tarah se unki lifestyle follow kar sakte hain. Mushkil ye hai Ayurveda ke suggestions hum puri tarah se apne sare suggestions apni life mein nahi kar pate hain, aur hum log mix and match karna shuru karte hain. So you have to decide ki life ko kitna simple aur aasani se sab kuch manage kar sake ya complication kar sakte hain. Yeh choice aapke upar hai. My belief is keep life simple because pareshaniyan bahut hain, complications life mein aur bhi bahut hain. So keeping it as much as simple as possible aur jo jo easy sources hai jisse hum apne health ko barkarar rakh sake, please follow that. There is a question from Himanshu. For thyroid,
Both hypo or hyper, is selenium important? Yes, selenium regulates and helps in thyroid function regulation. So selenium is important. And also remember, with the onset of hypothyroidism, which is the normal form, most popular form of thyroid, or Hashimoto or autoimmune thyroid, 10 से 12 तरह के minerals and vitamin deficiencies हमारे body में set in होती हैं. तो उनको प्लीज इग्नोर नहीं करें. हम लोग कई बार क्या करते हैं, थायराइड आती है, डॉक्टर दवा दे देता है और हम उसको फॉलो करते हैं, पर डाइटरी सजेशन नहीं लेते हैं. जिनको थायराइड है, प्लीज गो एंड डिस्कस विद अ डाइटिशियन सो दैट दे कैन एक्सप्लेन यू क्या क्या चीजें आपके खाने में जरूरी है. बिकॉज 10 से 12 न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी होना मतलब, एज इट इज थायराइड इज अ मेटाबॉलिज्म हार्मोन, मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करता है. उसका डिसऑर्डर मतलब आपका मेटाबॉलिज्म हैम्पर होता है, वजन बढ़ने लगता है हाइपोथायराइडिज्म में, प्लस बॉडी स्लगिश होती है, एनर्जी लेवल्स गिरने लगते हैं. उसके अलावा कईयों को हेयर फॉल होना शुरू होता है, स्किन स्पार्श होने लगती है, काफी और डेफिशिएंसीज आने लगती है बॉडी में. सो इंश्योर कि अगर थायराइड सेटिंग हुआ, जैसे एक बार डॉक्टर से हम विजिट करते हैं, वैसे डाइटिशियन से जरूर सलाह करें, बिकॉज दे कैन हेल्प यू बैलेंसिंग योर डाइट सो दैट आपको ये न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसीज ना हो. लास्ट स्लाइड प्लीज. Which was the last slide you are talking? Should I share? I can share the presentation later on, Viraji. So, आप अपने ग्रुप में शेयर कर सकते हैं, किसी को चाहिए तो. Yeah, ma'am, that's fine. Okay. Can you share recording? I hope you guys are having the recording. Immunity boost powder. Again, immunity boost powder is there in the slide. I can repeat again the 5 components of immunity boost powder. Haldi, which is turmeric powder. Cinnamon powder. Kalonji या Nigella seeds powder, black pepper powder and ajwain या carom seeds powder. इनके proportion है 1/2 teaspoon and 1/3 teaspoon करके. इनको mix कीजिए और 2 छोटी चम्मच हर सुबह लीजिए. इसके साथ आधी चम्मच हनी, organic हनी या मनु का हनी मिले, और आधी चम्मच या तो organic घी, देसी प्योर देसी घी, या virgin coconut oil mix करके इसको रोजाना सुबह ले खाली पेट. Then there is a question, recipe please share. Recipe of what? Jyoti, there is a question from Jyoti. She says, recipe please share. I think it's immunity boost powder ki recipe hi wo pooch rahi hai. I have just now shared the recipe, and once you will get hold of the slide presentation, then you will get the recipe again. Rakesh ji, unka puchna hai, whose prakriti is acidic? Again, it is again acidic prakriti is about Ayurveda. I am not a great follower of Ayurveda totally, but yes, I understand what you are saying. Acidic prakriti agar hai, aapko acidity bahut hai, to aap garam doodh ka sevan band kare. Bahut acidity hai, kache vegetables khana band kijiye, and try to increase your water intake. Okay, acidity is a common issue. I would like to share one more pointer regarding this. जिनको भी acidity tendency होती है, bloating या burping या gassiness feel होता है, वो ध्यान रखें कि पहले क्या खाएं से ज्यादा important है कैसे खाएं. अपने कैसे खाएं को improve कीजिए. मतलब खाना खाते वक्त कोई TV, mobile या digital gadget नहीं. Ensure that 15 to 20 minutes time you are giving to your main meals. खाते वक्त 100% attention and focus should be towards your food only. हर छोटे बाइट खाइए, एवरी बाइट हैज टू बी स्मॉल बाइट, और धीरे धीरे चबा के खाइए. हर निवाले को तब तक चबाए जब तक कि लगे कि जीरो सॉलिड फूड इज लेफ्ट टू च्यू फर्दर, तभी जाके उसको सॉलो कीजिए एंड देन यू पुट द नेक्स्ट बाइट. ज्यादातर होता है हम लोग 3 से 4 बार च्यू करते हैं मैक्सिमम, बाय द टाइम नेक्स्ट बाइट इज इन एंड द फर्स्ट बाइट इज गॉन इन साइड, वी डोंट फोकस ऑन करेक्ट च्यूइंग. इससे क्या होता है, अनडाइजेस्टेड फूड, बिकॉज सलाइवरी जूसेस विच आर सपोज टू ब्रेक द फूड इन योर माउथ, they are not getting enough time to break down the food, and the food is passed unbroken, partially unbroken inside your stomach. Stomach mein hamara khane ka digestion ya breakdown sirf acid ke through hota hai. Now because of more undigested unbroken food, more acid need to be generated. This leads to more acidic tendency in the body. So pehle dhyan dijiye ki dheere dheere chaba ke khaiye, jisse jo digestion ka jo first step muh mein hona chahiye wo theek se ho, tab jaake wo stomach mein aaye. और एक चीज और ध्यान दिलाना चाहूंगी, दोज हु आर वेरी प्रोन टू एसिडिक टेंडेंसी, दोज हु आर फास्ट ईटर, उनको लॉन्ग रन में जाके पुअर बोन हेल्थ की शिकायत होती है, उनकी हड्डियों में कुछ ना कुछ तकलीफ आती है. क्यों? क्योंकि ये जो एक्स्ट्रा एसिड जनरेट होता है बिकॉज आपने च्यू नहीं किया ढंग से,
उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए बॉडी विल कॉल ऑफ लीच ऑफ कैल्शियम फ्रॉम योर बोन्स, और ये अगर लगातार लंबे अरसे तक चलता है तो हमारी हड्डियां फ्रजाइल होती है, वीक होने लगती है, टेंडेंसी टू गेट ब्रोकन इजीली और फ्रैक्चर्स बिकम्स नॉर्मल. सो ट्राई टू फोकस एंड एम्फसाइज ऑन करेक्ट चूइंग. करेक्ट चूइंग कैन हेल्प यू गेट रिलीज ऑफ मोस्ट ऑफ योर एसिडिटी इश्यू. एंड प्लस अपने वाटर इंटेक पे ध्यान दीजिए कि खूब सारा पानी पीजिए, जितना हो सके ल्यूकॉम वाटर पीजिए, कम से कम 3 से 3.5 लीटर पानी पीजिए. एंड खाना खाने के इमीडिएट बाद बैठिए मत, आधे घंटे 45 मिनट थोड़ा मूवमेंट कीजिए. एंड स्टार्ट डूइंग रेगुलर एक्सरसाइज, दैट विल ऑल्सो हेल्प रिलीविंग यू फ्रॉम एसिडिटी. देयर इज वन मोर क्वेश्चन, राकेश जी, हुज प्रकृति इज एसिडिक, कैन दे टेक दालचीनी? यस, दालचीनी आप ले सकते हैं. एज अ दालचीनी का जो पानी मैंने बताया था, जो चाय बताई थी, सिनेमन टी, दैट इज वेरी हेल्पफुल वेदर यू आर एसिडिक और नॉट. इट विल नॉट इम्पैक्ट ऑन एसिडिटी. इट इज अ वेरी लाइट टी, ओनली हाफ टी स्पून ऑफ दालचीनी इज टेकन इन अ कप ऑफ वॉटर. सो इट इज वेरी हेल्पफुल, यू कैन ट्राई दैट. शुगर वर्सेज जैगरी, हिमांशु हैज आस्क्ड, विच वन इज बेटर? In fact, I would say both are not beneficial. Any form of sugar, कोई भी sugar नहीं चाहिए, चाहे वो जैगरी हो या brown sugar हो या white sugar हो या coconut sugar हो. Sugar जो हम बोलते हैं कि शरीर को चीनी जरूरी है, वो natural sugar चाहिए, which is there in your fruits and vegetables. कोशिश कीजिए कि ऊपर से चीनी खाने की आदत ही बंद कर दीजिए, चाहे वो गुड़ हो चाहे चीनी हो, दोनों ही नुकसान करती है. हाँ जी, गुड़ भी मना है, कुछ फायदा नहीं है, और थोड़ी तकलीफ होती है शुरू में आदत छोड़ने में, 2 से 3 हफ्ते लगते हैं नहीं आदत बनाने में. कोशिश कीजिए, छूट जाएगी आदत. विपिन जी, थैंक यू फॉर, आई विल टेक इट एज अ कॉम्प्लीमेंट, थैंक यू सो मच, आई एम ग्लैड दैट यू लाइक द टॉक. देर इज श्रीपल जी, देर इज अ क्वेश्चन, गिलॉय जूस? यस, गिलॉय जूस, गिलॉय इज अनदर हर्ब, उसका जूस बनता है गिलॉय का, रेडीमेड भी मिलता है हमारे इंडिया में, तो बहुत आराम से मिल जाता है दुकानों में, और यू कैन जस्ट ट्राई ऑनलाइन ऑल्सो, गिलॉय जूस इज अवेलेबल. वंस लॉकडाउन खुल जाएगा तो आप आसानी से ले पाएंगे, यू कैन ट्राई दैट. 30 ml इज गुड इनाफ. वॉट इज दिस, आई डोंट अंडरस्टैंड द क्वेश्चन. मिस्टर धवल शाह हैज आस्क्ड, हाय, वॉट टू मैडम इफ देर इज नाइट फॉल? प्लीज इलैबोरेट ऑन दिस क्वेश्चन, एंड आई एम अनेबल टू अंडरस्टैंड दिस. Dhaval ji, this next question from Miss Priya, does it okay take some cold beverages like coffee? Unless you are having any health issues with coffee or coffee is a triggerer for you, it's okay to have occasional treat of on coffee. Try to go low on sugar though. Chini is not recommended. Unnecessary mat lijiye. Ayurveda suggests to avoid milk. Ayurveda suggests to avoid hormonal milk, and those to some people only, not to everybody. Ayurveda सबको दूध के लिए मना नहीं करता. Ayurveda कहता है pure milk, अगर pure milk मिलता है वो ले सकते हैं, but सबके नहीं, जिनको कफ या पित्त की शिकायत होती है उनको मना करता है, सबको नहीं. Can you please example of legumes? Yes, छोले, राजमा, चने, जिनके भी दो तरफ, जिसको तोड़ के दो हिस्से बनते हैं उनको लेग्यूम्स बोलते हैं. कभी छोले को ब्रेक कीजिए, बीच से दो हिस्से बराबर के दो साइड में निकलेंगे, दैट इज लेग्यूम्स. पल्सेस हो गए, जो दालें जो सिंगल हैं हमारी, जैसे मसूर की दाल वगैरह, जो दालें आपको पता है, बट लेग्यूम्स आर द थिक वंस, जिसके जैसे काला चना हुआ, लोबिया हुआ, या काबली चने हैं, सफेद चने, दीज आर लेग्यूम्स. Yogin ji, you like the session, thank you so much, glad that you like. Shreya, there is a question, is cinnamon good for consumption daily? Yes, cinnamon, try not to have more than half teaspoon of cinnamon in a day. Koshish kariye ki aadha chammach, choti chammach ke andar rakhe, otherwise it is heaty, it can impact. So it is summer now already, so try not to go beyond half teaspoon of cinnamon. There is a next question from Mr. Mitesh. Alternative source of selenium source. Selenium ke vegetarian sources bahut hi limited hai, jaisa ki maine bataya, Brazil nut, aur bahut usme phir bhi decent amount mein mil jata hai. Uske alawa spinach mein bahut kam hai. So selenium mein actually unfortunately vegetarian source nahi hai, aapko multivitamin supplement khana chahiye. And vegetarians ko sirf selenium ke liye nahi, B12 ke liye bhi B12 ka supplement khana chahiye, kyunki वेजिटेरियन डाइट में B12 का कोई सोर्स नहीं होता,
आप B12 को इग्नोर नहीं करेंगे नहीं तो नर्व डिसऑर्डर होने लगेगी, यादाश्त होने लगेगी, चीजें जगह पे रख के भूलेंगे, नाम भूलेंगे, नंबर भूलेंगे। तो कोशिश कीजिए B12 लेना शुरू कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मिस्टर विटामिन डी। यस, विटामिन डी की भी सप्लीमेंट लेनी है रेगुलरली। मैंने इसीलिए बताया कि एक बार ब्लड टेस्ट करा लीजिए, आपका लेवल देख लीजिए, फिर अपने डाइटिशियन न्यूट्रिशनिस्ट या डॉक्टर से डिस्कस करके सेट कर लीजिए कि कितना कैसे लेना है नियमित तौर पे, जिससे कि बॉडी डेफिशिएंट ना हो जाए। एक क्वेश्चन है आशीष जी से, पैस्चराइज्ड मिल्क वेदर इट इज गुड फॉर हेल्थ। यस इट इज गुड, पैस्चराइज्ड मिल्क इज गुड। एज आई सेड, इफ हार्मोन फ्री मिलता है तो सबसे बेहतर है, क्योंकि ये पैस्चराइजेशन भी तभी करते हैं आफ्टर द मिल्क इज प्रोड्यूस्ड। अगर हार्मोनाइज्ड मिल्क है तो उसमें ऑक्सीटोसिन तो है ही, बट कोशिश कीजिए अगर मिल जाता है तो अच्छा। मैंने सुना है कहीं कहीं कई शहरों में आजकल वो लोकली कुछ लोग इनिशिएटिव ले रहे हैं, जो कि अपनी गायों से प्योर दूध निकालते हैं, हार्मोन नहीं दे रहे हैं। इफ यू गेट होल्ड ऑफ दोस विल बी एक्सीलेंट, अगर नहीं है तो जो है उसी से हमें काम चलाना पड़ेगा। और तब फिर मैं बोलूंगी कि दूध से ज्यादा बेहतर है दही खाना, क्योंकि वो फर्मेंटेड होता है, उसकी प्रॉपर्टीज बदल जाती हैं। धवल शाह, उन्होंने पूछा व्हाट फूड टू ईट। धवल जी, अभी मैंने बहुत सारे फूड का लिस्ट दिया है, प्लीज उनमें से कुछ भी फॉलो करके खाना शुरू कीजिए, फायदा करेगा। आई डोंट नो इफ यू आर इंडिकेटिंग अबाउट एनी स्पेसिफिक कंडीशन, द क्वेश्चन इज नॉट कंप्लीट, सो आई एम अनेबल टू अंडरस्टैंड व्हाट यू एग्जैक्टली वॉन्ट मी टू आंसर। मयूर गुप्ता, उन्होंने पूछा डाइट फॉर हाई बीपी। ओके, हाई बीपी वालों को एक ध्यान रखना है, ट्राई टू हैव लो सोडियम एंड हाई पोटेशियम डाइट। हाई पोटेशियम विच मीन्स फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, खूब सारे फ्रूट्स खाइए, और कोशिश कीजिए कि हाई सॉल्ट या सोडियम वाले फूड को अवॉइड कीजिए, लाइक सोया सॉस मना कीजिए, स्प्रिंकल टेबल सॉल्ट एज ए स्प्रिंकलर, मतलब कच्चा नमक ऊपर से किसी भी खाने के ऊपर हम स्प्रिंकल करके नहीं खाएं तो बेहतर है। नमक उतना ही लें जितना खाना पकाने में लगता है, ऊपर से नहीं ऐड करिए। सो एंड कोई भी डब्बा पैक जो चिप्स वगैरह होती है उनको अवॉइड कीजिए, सब में सोडियम हाई होता है। सो ट्राई फोकस ऑन कुक्ड फूड एंड मोर फ्रूट्स इन योर डाइट, दिस विल हेल्प बेटर इम्प्रूविंग योर ब्लड प्रेशर लेवल। उसके बाद देर इज अ क्वेश्चन फ्रॉम हार्दिक मेहता, फ्रूट्स आर बेटर और फ्रूट जूसेस फॉर विटामिंस। ऑलवेज फ्रूट्स आर द बेटर सोर्स। ध्यान दीजिए, जब हम जूस बनाते हैं तो फ्रूट्स में से फाइबर निकल जाता है। फ्रूट्स जब भी खाएं तो उस होल फ्रूट खाइए, काट के खाइए, चबा के खाइए, जिससे उसका फाइबर साथ में रहे, तो जो फ्रूट्स में जो नेचुरल शुगर है वो धीरे धीरे आपके ब्लड में रिलीज होगी, शुगर स्पाइक नहीं होगी। फ्रूट जूस में क्या होता है, सिर्फ शुगर रह जाती है, विटामिंस तो दोनों में बराबर मिलेंगे, चाहे आप जूस लीजिए चाहे फ्रूट्स लीजिए, बल्कि जूस में थोड़ा कम ही मिलेगा क्योंकि कुछ हद तक पल्प भी निकल जाता है। सो यस, आंसर योर क्वेश्चन, यस फ्रूट्स आर द बेटर चॉइसेस देन जूस। एनी पर्टिकुलर टाइप ऑफ राइस यू रिकमेंड और इज इट बेटर टू अवॉइड? व्हाई वुड यू अवॉइड अ राइस? जब बच्चा खाना खाना शुरू करता है सॉलिड फूड, डू यू रिमेंबर व्हाट इज द फर्स्ट ग्रेन द बच्चा खाता है? Ask the lady of the house, she will tell you rice is the first grain जो कि बच्चे छोटे बच्चे को दिया जाता है, जैसे पहला सॉलिड आहार राइस होता है। Why? Because it is the lightest of all grain known and easy to digest. राइस में कोई नुकसान नहीं है, अगर आपको डायबिटीज है तो आप व्हाइट राइस अवॉइड कीजिए, कोशिश कीजिए अगर खा सकते हैं तो ब्राउन राइस, और नहीं तो पारबॉइल्ड राइस, और रात के समय राइस को खाना बंद कीजिए। प्रॉब्लम राइस में नहीं है, लोगों को वेट इश्यूज होती है तो लोगों को लगता है कि चावल खाने से वजन बढ़ रहा है, चावल में प्रॉब्लम नहीं, प्रॉब्लम हमारे पोर्शन ऑफ चावल में है। साउथ ईस्ट एशिया में आप देखिए लोग सुबह से नाश्ता से शुरू होते हैं राइस खाते हैं, रात तक खाते हैं, क्यों? क्योंकि वो राइस को कटोरी में खाते हैं और हम लोग राइस को थाली में खाते हैं। तो डिफरेंस यही आ जाता है कि कितना खाना है, थाली में खाना है या कटोरी में खाना है। सो एक थाली में भी अगर खा रहे हैं तो एक कटोरी राइस लेके खाइए, थाली भर के राइस मत लीजिए, थाली को भरिए सब्जियों से दालों से, तब वो राइस आप आराम से खा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मिस्टर पंकज जैन, व्हाट इज द गुड टाइम टू हैव कर्ड, वेदर कर्ड राइस इज गुड? कर्ड कैन बी हैड एनी टाइम, प्रोवाइडेड कि आप उसको फ्रिज से निकाल के तुरंत ना खाएं, उसको नॉर्मल रूम टेम्परेचर में आने दीजिए, उसके बाद खाइए। यस, कर्ड राइस इज अ वेरी गुड सोर्स, द प्रोबायोटिक सोर्स, स्टमक हीलर है और काफी कूलिंग एजेंट भी है। कर्ड राइस इज गुड,
बट जो लोग आयरन डेफिशिएंट हैं या स्पेशली महिलाएं जिनकी आयरन लेवल लो है, उनको बोलूंगी अपनी दालों और हरी सब्जियों के साथ कर्ड राइस ना खाएं, पहले वो दाल सब्जी खा लें और आधे घंटे के गैप के बाद कर्ड राइस खाएं, क्योंकि कर्ड में कैल्शियम स्ट्रांग होता है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मिस्टर प्रवीण शर्मा. डू वी हैव टू गो फॉर प्रोटीन शेक्स और हॉर्लिक्स? आई डोंट थिंक अगर हमने डाइट में ढंग से अपना प्रोटीन बैलेंस किया है तो हमें प्रोटीन शेक की जरूरत नहीं है, और हॉर्लिक्स तो ऐसे भी नहीं चाहिए, वो तो सिर्फ चीनी भरी हुई, उसमें तो कोई फायदा नहीं है. प्रोटीन शेक्स उनको बोल सकती है जो वेजिटेरियन है और बहुत ज्यादा मसल बिल्डिंग या वेट बेयरिंग एक्सरसाइज बहुत करते हैं. यस, उनको प्रोटीन शेक की जरूरत हो सकती है, क्योंकि वेजिटेरियन डाइट में उनके हिसाब से जो एक्स्ट्रा प्रोटीन चाहिए वो बैलेंस करना मुश्किल हो सकता है कई बार. पर जरूरी नहीं कि हर वक्त जरूरी है प्रोटीन शेक ही लेना. आई वुड सजेस्ट डिस्कस विथ योर न्यूट्रिशनिस्ट और डायटिशियन, जिससे कि वो आपके डाइट को समझ के प्लान करके फिर बताएं, अगर जरूरत है तभी प्रोटीन शेक लेंगे, अन्यथा क्यों लेंगे. डाइट से भी कई बार बैलेंस कर सकते हैं, पता चले कि आपकी लाइफस्टाइल क्या है. इसके लिए पूरे आपके लाइफस्टाइल डिटेल चाहिए, फूड हैबिट जानना जरूरी है, तभी मैं बता पाऊंगी कि आपको प्रोटीन शेक ऐड करना चाहिए या नहीं. बट डेफिनेटली नो हॉर्लिक्स, नॉट नीडेड. नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मिस्टर मिस जैस्मिन बिड, BID. ओके बिड. कैन वी ऐड जैगरी इन अजवाइन टी? हाँ, आप ऐड कर सकती हैं, बट कोशिश कीजिए किसी भी मीठे को ना ऐड करें. शुगर या जैगरी जरूरत नहीं हमें लेने की. अगर जरूरत ही है तो फिर हनी बिल्कुल 2-3 बूंद, जो कि छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच बनती है, वो ऐड कर लीजिए. वो भी ऑर्गेनिक हनी, नॉर्मल हनी नहीं. मैम, तुलसी, इज तुलसी हेल्पफुल फॉर बिल्डिंग इम्यूनिटी? बिकॉज समवेयर आई रीड अबाउट, यस, तुलसी हैज एक्सीलेंट बेनिफिशियल फंक्शंस इन इम्यूनिटी, एंटी इन्फ्लेमेटरी कंडीशन. तुलसी इज अ वेरी गुड हर्ब टू हैव अगर आपके पास एक्सेसिबिलिटी है. घर में हमारे इंडिया में तुलसी होती है. यस, तुलसी को आराम से डालिए, आप अपने चाय में भी डाल सकती है तुलसी को उबाल के. जो मैंने अजवाइन चाय या सिनेमन चाय बोली, उसमें भी तुलसी उबाल के डालिए, बहुत फायदा होगा. पर तुलसी को ध्यान रहे, अच्छी तरह से धो के फिर लीजिएगा. Next is Bhavin. How onion plays role in our body? Onion is also an anti-inflammatory agent. It is antifungal, antifungal agent also. और ये भी हमारी immunity boost करता है, हमारे शरीर के inflammatory conditions को improve करता है, जिसे ठीक करता है. So yes, if you eat onion, please add onion in your daily diet. Onion is also helpful in overall building up of your immunity. आप अनियन को आराम से खा सकते हैं, कोई तकलीफ नहीं है. इज ड्रिंक, जिनको लेकिन अगर एसिडिटी है तो रॉ अनियन खाना मना है. कोशिश कीजिए रॉ अनियन ना खाएं, क्योंकि डाइजेस्टिव डिसऑर्डर होते हैं, तब वो कुक्ड अनियन ही खाएं. तानिया, नेक्स्ट क्वेश्चन इज ड्रिंकिंग बटर मिल्क गुड? इज ड्रिंकिंग बटर मिल्क अलॉन्ग विथ लंच डिनर इज फाइन? इफ, एज आई सेड, बटर मिल्क इज ऑल्सो अ रिसोर्स ऑफ कैल्शियम, इट इज दही से बनता है. सो अगर आप आयरन टारगेट कर रहे हैं हमारे लंच एंड डिनर में, तो आधे घंटे पहले लीजिए या आधे घंटे बाद में लीजिए. दाल या सब्जियों के साथ मत मिक्स कीजिए, तब वो आयरन अब्सॉर्ब नहीं होगा ढंग से. हाउ टू रिड्यूस वेट? इज वेट 85 kg, इज इट अप्रोप्रिएट? ऑफकोर्स नॉट, 85 kg इज नॉट रिकमेंडेड. आपकी हाइट कितनी है? 6 foot वालों के लिए भी 85 kg तो नहीं रिकमेंडेड है. सो अगर आपको ये वेट लॉस के लिए चाहिए, आई विल सजेस्ट प्लीज डिस्कस विथ मी 1-on-1, जिससे कि मैं आपकी पूरी डिटेल समझ के फिर मैं आपको रेकमेंड कर सकती हूँ. ऐसे जनरलाइज्ड गाइडलाइंस देना बहुत मुश्किल है, क्योंकि सबके लिए नहीं वर्क करता. मुझे आपकी हाइट, वेट, लाइफस्टाइल, एनी हेल्थ इश्यूज, सब कुछ समझ के, फूड हैबिट समझ के फिर बता पाऊंगी, जिससे कि वेट लॉस हो तो परमानेंट सोल्यूशन मिले. जिसको आप लूज करो तो सस्टेन करो. जनरल गाइडलाइन से 2 दिन लूज करोगे, वापस आ जाएगा वजन. So Vipul ji, I think this was your question. You can feel free to connect me later on. There is next question from Ashish Jain. Any prevention in diet if uric acid is high? Yes, uric acid, if your uric acid level is high, ensure your water intake is higher. Yes, 3.5 liter se bhi zyada badhaiye, koshish kijiye. Why? Because water will help to flush out all the purine crystals generated in the joints. यूरेट के क्रिस्टल जनरेट होते हैं, जो कि प्यूरिन मेटाबॉलिज्म में नुकसान होने, हैम्पर होने के कारण हमारे यूरिक एसिड लेवल बढ़ना शुरू होता है बॉडी में. सो पानी पिएंगे, ज्यादा पानी पिएंगे, जिससे ये क्रिस्टल्स जो हमारे अंगूठे में या अदर जॉइंट्स में जमा होते हैं, वहां से फ्लश आउट होने लगेंगे. दूसरा,
यूरिक एसिड में हाई प्यूरिन डाइट को मना करते हैं. जनरली जो प्रोटीन सोर्सेज है उनमें प्यूरिन रहता है, सो वो हमें अवॉइड करना है. बट अभी पूरा प्रोटीन हम अवॉइड नहीं कर सकते हैं. सो अगर यूरिक एसिड हाई है, अगेन आई विल सजेस्ट प्लीज डिस्कस विथ मी सो दैट आई इन सेपरेट इन पर्सनल सो दैट आई कैन डिस्कस एंड अंडरस्टैंड योर फूड हैबिट एंड अकॉर्डिंगली आई कैन सजेस्ट यू अ प्रॉपर गाइडलाइंस एंड अ प्रॉपर डाइट प्लान सो दैट योर यूरिन लेवल इज मेंटेन्ड, योर यूरिक एसिड लेवल कैन बी टेकन केयर ऑफ एंड एट द सेम टाइम यू डू नॉट गो प्रोटीन लो इन योर बॉडी. It's a very fine balance we need to observe and maintain. Uric acid bina dawa ke bhi recoverable hai, but provided we understand the food habit and dietary restrictions sare samajh ke fir kaam karenge. Milk creates indigestion to some people. Can we have some other sources of food to complete our dietary requirements specifically for children? Yes, abhi to milk ke supplement hai. Almond milk, soya milk, these are also supplement to provide calcium and protein to your children body or for adults. Apart from milk, dahi agar indigested nahi hai, dahi mein bhi kai logo ko that intolerance ho rahi hai, try buttermilk which is chhach. क्योंकि वो डाइल्यूटेड है. अगर आपका बहुत हाई इंटॉलरेंस है टुवर्ड्स लैक्टोज इंटॉलरेंस है तब शायद छाछ भी ना अब्सॉर्ब कर पाए. इन दैट केस स्विच टू आमंड मिल्क और सोया मिल्क एंड यू कैन ऑल्सो हैव अदर सोर्सेज लाइक आमंड्स नट्स एंड दालें. आपकी क्वांटिटी बढ़ानी पड़ेगी डाइट में, फिर आपकी डाइट थोड़ी सी और मॉडिफाई करनी पड़ेगी स्पेशली अगर आप वेजिटेरियन है तो. आई विल सजेस्ट इफ यू आर लैक्टोज इंटॉलरेंट then please discuss with your dietitian so that she can suggest a proper diet to avoid any protein deficiency. Diet ke protein ke sources to fir wahi hain, nuts hain, soya hain, lentils, pulses, daalein hain. Usi se balance karna hoga but wo timely ho jisse ki aapko sharir mein nuksan na ho. Next, Santosh ji, which fruits and vegetables are good if already having diabetes? Diabetes walon ke liye sabziyan sari achhi hain, but dhyan rakhe agar diabetes uncontrolled hai, to root vegetables thoda kam khaye, jaise ki zameen ke niche lagne wale potatoes ya jamikand jise kehte hain, wo thode kam khaye, tapioca kam khaye, sweet potatoes are good. Unko kha sakte hain. And fruits mein jo ki zyada meethe fruits hain, unko sevan kam kare, unko thoda limit. जैसे मैंगो हुआ, चीकू हुआ, इनको कम खाएं या लिमिट में खाएं. डिपेंड करता है आपकी शुगर लेवल कितनी है. अगर शुगर लेवल कंट्रोल्ड है तो सपोज 1 to 2 स्लाइसेस ऑफ मैंगो अल्टरनेट डे आप खा सकते हैं, बट फिर भी एक मैंगो नहीं, क्योंकि अभी ठीक है शुगर, अगर ध्यान नहीं देंगे तो बढ़ जाएगी. सो कोशिश करें जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स कम मीठे हों उनको खाइए. जैसे कि आपके ऑरेंजेस खा सकते हैं, पपाया खा सकते हैं, गुआवा खा सकते हैं, एप्पल है, बेरीज है. Any specific item to help reduce blood sugar levels? Any specific item? It is a wholesome diet which one must follow to maintain a better blood sugar level. सिर्फ एक कोई एक चीज खाने से शुगर लेवल इंप्रूव या डिक्रीज नहीं होता है. Ensure it is your wholesome lifestyle which will help you. आपके exercise level, आपके sleep pattern और आपका food. सब चीज का कॉम्बिनेशन. फूड में भी सिर्फ एक चीज नहीं हेल्प करती. पूरे ओवरऑल दिन भर में आप क्या खा रहे हैं, क्या डाइटरी पैटर्न है, वो डिसाइड करेगा आपका ब्लड शुगर लेवल क्या है. ऑन अ ब्रॉडली इफ यू आस्क मी आई विल से ट्राई टू इंक्रीज योर प्रोटीन इन योर डाइट, ट्राई टू इंक्रीज फाइबर इनटेक इन योर डाइट, जिससे कि आपका ब्लड शुगर लेवल स्टेबल रहे, स्पाइक्स नहीं आए. अवॉइड शुगर एंड वाइट पाउडर लाइक वाइट मैदा या प्रोसेस्ड फ्लावर, उसको नहीं खाइए. जितने होल ग्रेन्स खाएंगे शुगर लेवल बेटर रहेगा. व्हाट इज आइडियल वेट इन टर्म्स ऑफ एज एंड हाइट? ओके, नाउ दिस इज अ गुड क्वेश्चन. योर हाइट, इट इज आइडियल वेट इज ओरिजिन आइडियली कैलकुलेटेड विथ रिस्पेक्ट टू योर हाइट, नॉट विथ रिस्पेक्ट टू योर एज ऑलवेज. इट इज योर हाइट एंड वेट. वेट की जो डेफिनेशन है आइडियल वेट की, ट्राई कीजिए कि BMI 23 के नीचे रहे. हाउ डू यू कैलकुलेट BMI? BMI इज अ रेशियो ऑफ योर वेट इन किलोग्राम्स बाय योर हाइट इन मीटर स्क्वायर. सपोज आपका वजन 60 किलो है और आपकी हाइट मीटर्स में सपोज 1.5 है. 1.5 मीटर अगर आपकी हाइट है और आपका वजन 60 किलोग्राम है तो BMI होगी 60 को डिवाइड करेंगे
1.5 times 1.5. Can somebody help me doing this calculation right now? सारे CS बैठे हैं यहाँ पे. Please calculate. 60 divided by 1.5 times 1.5. Hello. What is the number? I would like to hear the number. ये क्या 40 आ रहा है? Somebody has typed 40. Is it 40 the number I am seeing? I haven't calculated. Okay, let me calculate myself. It is a BMI calculation, very easy calculation. 60 divided by 1.5 divided by 1.5. 26.6. तो जिनकी हाइट 1.5 सेंटीमीटर 1.5 मीटर है और जिनका वजन है 60 किलोग्राम, उनकी BMI आ रही है 26.6, which means they are overweight. उनकी BMI 23 या उससे नीचे होनी चाहिए. सो जिनका जिनकी हाइट 1.5 है, उनकी आइडियल वेट शुड बी बिलो 52 किलोज अगर फीमेल्स है तो. अगर मेल है तो कुड बी 53 तक, उसके ऊपर नहीं. सो मैं ये हाइट रेस्पेक्ट के साथ बता रही हूँ कि BMI के साथ 2 से 3 किलो का एडिशनल ग्रांट देते हैं अगर आप 30 प्लस हो तो. अगर आप बिलो 30 हैं तो BMI तक ही आपको मैनेज करना चाहिए, क्योंकि 23 एज इट इज द हाईएस्ट BMI ऑफ बीइंग गुड वेट जोन. आई होप यू अंडरस्टैंड द टेक्निक. आइडियल बॉडी वेट सबकी हाइट के साथ वेरी करता है, नॉट विथ एज. एज के साथ हम एडिशनल 2 से 3 किलो का ग्रांट देते हैं और उससे ज्यादा नहीं. Okay, we will. I just lost the track. Where was it? It is very pink salt. There is a question from Bhavya Acharya. Pink salt. Yes, it is a good salt. It is a combination of lot of more minerals in it. You can have the Himalayan pink salt. Another question from Himanshu. Giloy juice, when and how to take to have maximum benefits? Giloy juice can be have early morning or mid morning or after dinner also. Anytime it suits you. 30 ml is good enough. There is a question from Mr. Rajendra. I am diabetic but under control. Can I eat mangoes 1 or 2 daily? No sir, 1 or 2 तो बहुत बड़ी बात है. मैंने सिर्फ 2 slices बोली हैं, वो भी 2 slices मतलब half वाली, मतलब one side of the mango. That's all. वो भी तब जब आपकी डायबिटीज कंट्रोल में है. आधा मैंगो काफी है. तृप्ति जी, बेस्ट थिंग टू ईट फॉर किड्स, लॉट ऑफ फ्रूट्स, लॉट ऑफ वेजिटेबल्स एंड हेल्दी खाना. कोशिश कीजिए घर का खाना 6 days a week, ओनली चीट डे 1 day. 6 दिन अच्छे बच्चे की तरह अच्छा खाना खिलाइए अपने बच्चों को और 1 दिन उनको अलाउ कीजिए चीट मील के लिए, जिससे कि बच्चों की हेल्दी हैबिट डेवलप होगी. खाने में बैलेंस डाइट होता है जिसमें कि अच्छी तरह से दालें दीजिए, सब्जियां दीजिए और रोटी या चावल जो भी आप खाते हैं दीजिए, साथ में दूध दही का सेवन कीजिए. और कोशिश कीजिए जो ऑयल जो खाने में पकाते हैं, हम लोग इंडियन खाना जब पकाते हैं हमारी कुकिंग हाई हीट होती है और लंबे समय तक पकता है खाना, तो इस पे जरा फोकस कीजिएगा कि ऑयल ऐसा यूज करिए जिसका स्मोक पॉइंट हाई हो. सो वो हमारे ग्राउंडनट ऑयल या मूंगफली के तेल में मिलता है या मस्टर्ड ऑयल में मिलता है या फिर राइस ब्रैन ऑयल में होता है. ट्राई टू यूज इन कॉम्बिनेशन ऑफ दिस ऑयल. कोकोनट ऑयल भी चाहे तो थोड़ा बहुत कुछ किसी किसी खाने में यूज कर सकती है, बट सारा खाना एक ऑयल में ना पकाए. ट्राई कीप स्विचिंग बिटवीन 2 or 3 डिफरेंट ऑयल्स. देयर इज अनदर क्वेश्चन. Can we substitute honey for sugar? Yes, in any special cases where it is needed, you can add organic honey, but anything, even organic honey, not too much. So maximum 1/2 to 1 teaspoon only a day, not more than that. Brazil nuts ka naam Brazil nuts hi hai kyunki India mein paida nahi hota. So wo nuts dikhne mein badam ki tarah hai, almonds ki tarah hote hain, thodi badi size hoti hai aur almonds pe pura chhilka hota hai, isme chhilka kahin kahin nikla hua hota hai. So looks wise Brazil nuts look similar to almonds but a bigger variety and partially peeled off.
आप इंटरनेट पे टाइप कीजिएगा ब्राजील नट, दिख जाएगा, हमारे इंडियन ग्रोसरी स्टोर में भी इजीली अवेलेबल है. I would also like to know how many of this group members who are attending the talk today are suffering with diabetes. कोई है इस ग्रुप में आज के टॉक में जिन लोग अटेंड करे जिनको डायबिटीज है? हाँ, एक दो तो हैं जिन्होंने कहा कि है. I don't get any answer from anybody. ओके, देर इज, अच्छा, डायबिटीज है तो कौन सा फल सब्जी खाएं? सारी सब्जियां खा सकते हैं, सिर्फ आलू का इस्तेमाल थोड़ा कम कीजिए. आलू को खा सकते हैं सिर्फ आलू की सब्जी बना के नहीं, बल्कि एज अ दूसरी सब्जियों के साथ मिला के. जमीकंद का इस्तेमाल कम कीजिए, टेपियो का कम कीजिए, बाकी सब सब्जियां ठीक हैं. फल सारे खाइए, खट्टे सब फल ज्यादा खाइए, मीठे फल कम कीजिए, मैंगो या चीकू का इस्तेमाल कम कीजिए, बाकी सारे फल ठीक हैं. What not to eat for hair fall or hair prevention tips? What not mean? What to eat for hair fall should be the right question. If you ask me what not, unbalanced diet should be stopped. Your diet should be balanced, high in wholesome grain, high in iron, high in vitamin and minerals. और protein balance देखना जरूरी है. Protein हमारे बालों का structure protein से बनता है, so protein जरूरी है. खूब सारा पानी, अच्छी सी नींद और रेगुलर एक्सरसाइज भी जरूरी है, जिससे कि हमारे बॉडी का मेटाबॉलिज्म चलता रहे, जिससे कि हेयर फॉलिकल में ब्लड फ्लो भी सर्कुलेट करता रहे. बालों की नियमित सफाई जरूरी है और मिनरल्स विटामिंस अच्छी तरह से होने चाहिए. तो अगर आप खाने में अगर लगता है कि सब्जी भाजी कम खा रहे हैं तो ध्यान दें कि वैरायटी ऑफ सब्जी भाजी खाइए और फ्रूट्स खाइए. जैसा कि मैंने बोला, 3 से 4 कलरफुल फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स डेली डाइट में दीजिए. एक और चीज पे ध्यान दीजिएगा, हम लोग घर में खाना सब्जियां बनाते तो तरह तरह की, पर इंडियन प्रिपरेशन में कई बार गलती होती है, कुकिंग करते वक्त हम ओवर कुक कर जाते हैं सब्जियों. ध्यान रखिए, सब्जियां ओवर कुक नहीं करना, सब्जियां उतनी ही पकाइए जबकि वो जस्ट पक गई हो, ना कि वो ज्यादा पक गई हो. ज्यादा कुकिंग, प्रोलॉन्ग्ड कुकिंग फॉर लॉन्ग टाइम डिप्लीट्स द न्यूट्रिशनल लेवल, न्यूट्रिशन वैल्यू ऑफ द फूड. वो जरूरत से ज्यादा देर खाना पकता रहता है तो उसका न्यूट्रिएंट सब चला जाता है. और कोशिश करिए कि खाना ढक के पकाएं, जितनी जल्दी पके और ढक के पके वो खाना न्यूट्रिशियस एंड पौष्टिक होता है. व्हाट इज सप्लीमेंट फॉर B12? B12 के मार्केट में बहुत सप्लीमेंट अवेलेबल है. मिथाइल कोबालामाइन बोल के मिलता है, वो ले सकते हैं. बायो D3 स्ट्रॉन्ग मिलता है, बायो D3 मैक्स मिलता है. डिपेंडिंग ऑन व्हाट एज लेवल एंड व्हाट आर द कॉम्प्लेक्सिटीज ऑफ योर बॉडी इट कैन बी सजेस्टेड. या सिंपल बी कॉम्प्लेक्स भी ले सकते हैं, कई तरह के बी कॉम्प्लेक्स हैं, आप ले सकते हैं. जिंकोविट भी ले सकते हैं, देख लीजिए B12 उसके अंदर होना चाहिए. जिंकोविट कंटेंट्स आई नो. सप्लीमेंट स्पेशली फॉर फीमेल्स, उसमें कैल्शियम भी अच्छा होता है, विटामिन D3 भी थोड़ा रहता है, प्लस B12 इन अ गुड डोज. डाइट फॉर लो BP, ईट वेल, रिलैक्स वेल, ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वॉटर, प्रोटीन एंड आयरन दोनों का ध्यान ज्यादा रखिए एंड रेगुलर लाइट एक्सरसाइज कीजिए, BP विल गेट बैलेंस्ड. डाइट वीक होने से भी BP लेवल लो हो जाएगा. तो ध्यान रखिए कि आप पौष्टिक खाना खा रही है, न्यूट्रिशियस फूड खा रहे हैं. सोर्सेज ऑफ D12 नहीं, B12 होगा फॉर वेजिटेरियन. जीरो सोर्स ऑफ B12 फॉर वेजिटेरियंस अनलेस द फूड इज फोर्टिफाइड. कोई कोई सीरियल्स आते हैं जिनको फोर्टिफिकेशन किया रहता है B12 से, बट वो भी बहुत माइनर होता है. सो आइडियली B12 के लिए सिर्फ सप्लीमेंट ही चाहिए, क्योंकि वेजिटेरियन सोर्स कुछ है नहीं. अनदर क्वेश्चन फॉर मिस्टर समीर, मेथी फॉर डायबिटीज इज गुड इन व्हाट फॉर्म, एनी अदर एडवाइस? मेथी एज अ मेथी सीड्स, कोई साइंटिफिक रिकॉर्ड नहीं है, बट यस एज अ पैरेलल मेडिसिन हेल्प हम मेथी यूज करते हैं. मेथी दाना आप सोक कर सकते हैं ओवरनाइट, एक चम्मच मेथी का दाना एक ग्लास पानी में सुबह. अगर चबा के खा सके तो मेथी को च्यू कीजिए और ऊपर से वो पानी पी लीजिए. अगर चबाना मुश्किल लगता है तो पानी पी लीजिए. यहाँ तक कि मेथी को पाउडर बना के भी आप सोक करके फिर उसे सुबह पी सकते हैं. Early morning, empty stomach. Is there any side effects of multivitamin? No, zero side effects, sir. Ma'am, Sheetal ji ne pucha hai. Can we take daily? Yes. In fact, post 30, having a multivitamin daily is recommended. क्योंकि जैसा मैंने आपको एक example दिया था, calcium और iron के बीच में intermittent reaction होता है, तो कई बार calcium के presence में iron absorb नहीं होता. उसी तरह कई और nutrients हैं जिनके बीच में आपस में reaction होने की वजह से हमें वो खाना अच्छा खाते हुए भी अब्सॉर्प्शन कम होता है.
तो अगर हम ऊपर से ऑन टॉप एक मल्टीविटामिन सप्लीमेंट लेंगे तो वो छोटी छोटी जो डेफिशिएंसीज हो रही है वो कवर अप हो जाती है. व्हाट टू इग्नोर इफ ट्राइग्लिसराइड्स इज हाई. एनी प्रोसेस्ड फूड, जो जंक फूड बोलते हैं उनको ऑफ कीजिए, फ्राइड फूड ऑफ कीजिए, मैदा बिल्कुल बना कीजिए, मीठा बंद कीजिए, ट्राइग्लिसराइड्स ग्रेजुअली नीचे आ जाएगा. एंड स्टार्ट डूइंग रेगुलर एक्सरसाइज. ट्राइग्लिसराइड्स की दवा नहीं चाहिए, सिर्फ डाइट एंड लाइफस्टाइल चेंज चाहिए. डाइट फॉर हाई डायबिटीज, एज आई हैव ऑलरेडी सजेस्टेड, प्लीज डिस्कस सेपरेटली, बिकॉज एक नुस्खा नहीं है ये प्रॉपर. आपकी लाइफस्टाइल, आपके नंबर्स, आपके पैरामीटर समझ के फिर आपको सजेस्ट कर सकते हैं. इन जनरल मैंने बता दिया, हाई प्रोटीन हाई फाइबर डाइट चाहिए होता है, प्लेंटी ऑफ वाटर एंड रेगुलर एक्सरसाइज. बीपी अराउंड 90-60 इज फाइन, नो इश्यूज एट ऑल. 60 इज अ लिटिल लोअर साइड, 90 इज हैज बिकम अ नॉर्मल रेमेडी नाउ, नॉर्मल लेवल नाउ. देयर वाज अ टाइम जब इसको कम या ज्यादा था, 90s स्टिल ओके. व्हाई इज इट रेकमेंडेड टू अवॉइड वीट एंड ग्लूटेन? इट इज नॉट रेकमेंडेड फॉर एवरीबडी टू अवॉइड वीट और ग्लूटेन. दोज हु आर हैविंग ब्लोटिंग और एनी इनडाइजेशन विथ वीट और वीट प्रोडक्ट्स, दे आर सजेस्टेड टू अवॉइड वीट, बिकॉज वीट कंटेन्स अ प्रोटीन कॉल्ड ग्लूटेन, जिससे ब्लोटिंग या इनडाइजेशन होता है. So you can avoid if you are having any intolerance towards wheat. Wheat khake, roti khake ya wheat product khake agar gassiness, heaviness lagti hai, to avoid kijiye. Shayad aapki body ko gluten intolerance ho sakta hai. Mr. Lokesh ne pucha, ma'am, I have a problem of cough, so can I take buttermilk or not? What is other solution to remove cough? Maine jo ek concoction bataya hai apne slide mein, wo bahut acha hai. In fact, jo immunity boost powder hai, wo bahut acha effect karta hai cough ke liye. Start having that regularly for 2 to 3 weeks, you will start seeing a difference. And rahi baat buttermilk ki, yes, you still can have buttermilk provided ki aap raat mein na le aur fridge ka nahi ho. Usko room temperature mein achhi tarah rakh ke normal temperature pe la के दिन में लीजिए. What is Ensure which is in market? Ensure is a protein supplement. I have acidity frequent, indigestion and allergies due to food. Because of that I fall sick often, having cough and severe cough conditions, suffocating and breathing. What changes should I make? It is a very very generic question you have asked, Mr. Ritesh. I will suggest for your condition wherein you are allergic to certain food, I need to understand your full allergy list. आपको किन किन खानों से एलर्जी है, अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता तो फिर आई विल सजेस्ट कम एंड डिस्कस विथ मी सेपरेटली एज अ प्रॉपर कंसल्टेशन, सो दैट आई कैन मेक आउट अ लिस्ट एंड आई कैन डू दिस ट्रायल एंड एरर एंड चेक कौन कौन से आपके एलर्जीज हैं, या फिर हम ब्लड टेस्ट सजेस्ट करेंगे. उसके बाद बेस्ड ऑन योर लेवल ऑफ फूड टॉलरेंस मैं आपको खाना सजेस्ट कर पाऊंगी, जिससे आपकी एसिडिटी भी ट्रिगर जो होती है वो कम हो जाए, धीरे धीरे कंप्लीटली हट जाए, इनडाइजेशन के इशू भी सॉल्व हो जाए. जनरली बताने से आपको कोई फायदा नहीं होगा, सो यू मस्ट कम एंड कंसल्ट इन सेपरेट. आई प्रोवाइड ऑनलाइन कंसल्टेशन, मैं वीडियो कंसल्टेशन देती हूँ. इंडिया में मेरे बहुत क्लाइंट हैं इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया. यू कैन ऑलवेज बुक, माई कंसल्टेशन फी इज 2,500 रुपीज. यू कैन बुक अ ऑनलाइन कंसल्टेशन बाय एडिंग मी ऑन व्हाट्सएप. यू कैन मैसेज मी एंड आई कैन गो थ्रू इट. इज जस्ट ऑनलाइन ट्रांसफर, आइदर बाय पेटीएम और बैंक ट्रांसफर, एंड देन वी फिक्स अ डे एंड टाइम ऑफ द कंसल्टेशन. द कंसल्टेशन टेक्स 45 मिनट टू 60 मिनट्स टाइम. ये वीडियो कॉलिंग पे होता है और आपकी जो हेल्थ टेस्ट रिपोर्ट होती है वो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं. बेस्ड ऑन दोज डिटेल्स और आपसे जो कॉल लूंगी सारी डिटेल समझने के बाद, फिर मैं प्रॉपर डाइट प्लान डिवाइस करके बना के आपको ईमेल से भेजती हूँ. जब मिल जाए आप उसे पढ़ के समझिए, मुझसे बात कीजिए, एंड देन यू स्टार्ट फॉलोइंग एंड यू आर बाउंड टू सी सम गुड रिजल्ट. मिस धारा, प्लीज प्रोवाइड डाइट टिप्स फॉर पीसीओडी. नाउ पीसीओडी इज अ स्पेसिफिक फीमेल कंडीशन. आई वुड सजेस्ट अगेन कि पीसीओडी में सिस्ट होते हैं ओवरी में. द साइड इफेक्ट ये है इसका कि अगर आपने पीसीओडी के कॉन्सिक्वेंसेज है कि वेट पुट ऑन होने की टेंडेंसी हाई रहती है. अगर हमने डाइट एंड लाइफस्टाइल को अगर नहीं ध्यान दिया, इंसुलिन रेजिस्टिविटी आ जाती है, जहां की बॉडी विल रिएक्ट एंड बिहेव लाइक सिमिलर टू डायबिटीज पेशेंट. मतलब आप खाना खाएंगे, इंसुलिन बनता है आपके शरीर में, बट वो इंसुलिन एक्टिवेट नहीं होता, तो आपके जो शुगर जनरेट होती है खाने में वो आपके सेल्स को नहीं मिलती. नतीजतन आपको बार बार भूख लगेगी एंड यू फील लैक ऑफ एनर्जी जबकि आप खाना खा रहे हैं, एंड दैट विल रिजल्ट इन वेट गेन. पीसीओडी वालों को ये ध्यान देना है कि उनकी लाइफस्टाइल बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, मतलब उनका एक्सरसाइज रिजाइन बहुत जरूरी है.
हर रोज एक्सरसाइज करनी है आपको टू इम्प्रूव योर हार्मोनल बैलेंस. हफ्ते में 2 से 3 दिन कम से कम वेट बेयरिंग एक्सरसाइज भी करनी है. दिस विल ऑल्सो हेल्प इम्प्रूविंग योर हार्मोनल बैलेंस. और आपकी डाइट विल बी सिमिलर टू अ डायबिटीज पर्सन. ऑल्दो आपको डायबिटीज नहीं है बट सोच के रखिए कि जैसे आपको डायबिटीज है, मतलब नो मीठा, नो प्रोसेस फूड, हाई इन प्रोटीन, हाई इन फाइबर एंड रेगुलर एक्सरसाइज इज अ की फॉर यू. इसके अलावा अगर कहीं कोई पर्टिकुलर प्रॉब्लम है पीसीओडी के साथ, अगर कोई और हेल्थ इश्यूज हो गई हैं, देन आई विल सजेस्ट प्लीज कनेक्ट विद मी सो दैट आई कैन डिस्कस इन डिटेल एंड आई कैन एडवाइस यू अकॉर्डिंगली सो दैट यू गेट बेनिफिटेड. पीसीओडी को इग्नोर मत कीजिएगा क्योंकि अगर ये बढ़ती है तो इनफर्टिलिटी कैन बी अ इशू, डायबिटीज कैन बिकम अ परमानेंट थिंग एंड ऑल्सो इट कैन इम्पैक्ट योर हार्ट हेल्थ. सो इंश्योर वी मस्ट एड्रेस पीसीओडी एज सून एज पॉसिबल. कैन वी हैव रागी पाउडर विथ मिल्क इन द मॉर्निंग? Yes, you can have ragi powder with milk in the morning, but those who are having thyroid, please avoid having ragi powder early morning, especially those who are having thyroid medication, because ragi is a very rich source of calcium and thyroid medication morning at empty stomach di jati hai. So in thyroxine hormone jo dawa aap thyroid ki lete hain wo calcium ke presence mein absorb nahi hoti hai. So those who are thyroid इश्यूज और थायराइड से सफर कर रहे हैं या थायराइड की मेडिकेशन ले रहे हैं उनके लिए रागी प्लीज हैव इन द लेटर डे ऑफ द लेटर टाइम ऑफ द डे लाइक कुड बी इन लंच और इन इवनिंग स्नैक और डिनर. ट्राई अवॉइडिंग इन ब्रेकफास्ट बट फॉर अदर पीपल यस यू कैन हैव रागी. व्हेन इज इट एडवाइजेबल टू हैव आयरन टैबलेट्स बिफोर डिनर और आफ्टर डिनर? आयरन इज बेटर आफ्टर डिनर और आफ्टर लंच एंड प्रेफरेबली अगर आप इसके साथ फ्रेश नींबू का पानी या गर्म पानी में नींबू डाल के लें या ऑरेंज जूस के साथ ले तो बेटर है बिकॉज वो विटामिन सी विल हेल्प बेटर अब्सॉर्प्शन ऑफ दैट आयरन फ्रॉम योर टैबलेट्स. देयर इज अ क्वेश्चन गिरीश जी, वेदर वीट रोटी ईटन इन मॉर्निंग आफ्टर एंड नाइट विल इंक्रीज वेट? इट्स नॉट अबाउट वीट रोटी विल इंक्रीज वेट, इट्स अबाउट होल डाइट. पूरे दिन में आप क्या खा रहे हैं और आपकी एक्टिविटी लेवल क्या है, कितना कैलोरी डेफिशिएट आप क्रिएट कर रहे हैं अपनी बॉडी में, वो डिसाइड करेगा वजन आपका बढ़ेगा या घटेगा. आई कैन सी यू हैव रिटन 90 केजीज वेट, दैट्स टू मच ऑफ वेट, प्लीज रिड्यूस. आई विल सजेस्ट इफ पॉसिबल कनेक्ट विथ मी सेपरेटली सो दैट आई कैन गो थ्रू योर केस हिस्ट्री, आई कैन अंडरस्टैंड योर फूड हैबिट एंड लाइफ स्टाइल इन डिटेल एंड देन ओनली आई कैन सजेस्ट यू हाउ टू गो अबाउट इट. सिर्फ रोटी खाना या कम करना वेट लॉस का सोल्यूशन नहीं है. Mr. Chintan has asked, I sweat a lot while working out at gym. What is the reason and how can I reduce it? Sweating is good. That shows you are working out and you are losing calories. Why do you want to reduce sweating? Increase your water intake and eat the right combination of food after your workout. If needed, have some minerals, like you can have little bit of glucon D in your water and little bit of lime juice in it, so that any mineral deficiency which has been created because of profuse sweating can be balanced. People should work towards sweating more. Sweating is a blessing. आपके टॉक्सिन्स निकल रहे हैं आपके शरीर से. Why do you want to stop it? That is good. Just try to replenish it with the proper drink so that जो मिनरल vitamins निकल रहे हैं वो वापस आपके शरीर को मिल जाए. Remedy for treating throat infection tonsils due to change of season. Those who have issues of tonsillitis, try not to have any cold food. Try to have warm water gargling regularly. Keep sipping on warm water throughout the day. कोई भी ठंडा खाना मत खाइए, फ्रिज से निकला हुआ सामान मत खाइए. कोशिश कीजिए गर्म खाना खाएं, पका हुआ गर्म खाना, कुछ भी ठंडा अवॉइड कीजिए. That will help providing you better conditions or tonsils. And अगर उसके बावजूद है, try कीजिए जब भी मौसम बदलता है, season change होता है, try to wrap your throat with some scarf or some cloth. Because throat, if it is covered, it will keep the warmth in your throat and that will help tonsils to subside down. Is sunflower oil healthy? It is okay to have, but I would not recommend sunflower oil to cook as a daily food cooking medium. Sunflower oil is a very cheap oil source compared to other sources. And jo bhi market packed khana hum khareedte hain, dabba packed koi bhi khana khareedte hain, it is mostly cooked in sunflower oil and too much of sunflower oil is also not good. So try avoiding sunflower oil as a cooking medium at home. Groundnut mustard coconut oil, which is the other good oil you said? Rice bran oil. I am typing it, rice bran oil.
I don't know how to send the message. मैंने type तो किया है but I am unable to. Okay, I'll try in the chat later on. Rice bran oil. I hope you can hear me out clearly. What to do for thyroid? What to do for thyroid? Please discuss with your dietitian. It is very important to understand that thyroid comes with 10 to 12 mineral and vitamin deficiency along with protein deficiency. Metabolism is hampered too. So your diet should be properly advised to you so that you don't suffer with any of this deficiency symptom later on. How can we increase BP when we face low BP problem? I have suggested already low BP jahan ho raha hai, agar aapko lag raha hai ki this is not a normal tendency, you are having sudden low BP, ensure your diet is rich in protein and lot of fruits and vegetables in your daily diet. Khub sara pani pijiye, light exercise is also needed and try to relax. Try to deep breathe and relax. Do not try to build up too much of stress in your system. आई अंडरस्टैंड कि स्ट्रेस हमारे कंट्रोल में नहीं होता बट कोशिश कीजिए डीप ब्रीदिंग करके रिलैक्स करने की कोशिश कीजिए इट विल हेल्प यू सब्साइडिंग और उसके अलावा यू कैन ट्राई फॉर सम टॉपिकल ट्रीटमेंट लाइक कॉफी का इंटेक कर सकते हैं एक कप कॉफी पीजिए कैफीन कैन ऑल्सो गिव यू अ बूस्ट इन योर बीपी अगर कभी लगता है कि ये हमेशा नहीं है 90-60 सडन लो हो रहा है यू कैन ट्राई हैविंग अ कप ऑफ कॉफी कॉफी हैज कैफीन दैट विल हेल्प यू इम्प्रूविंग योर बीपी लेवल इमीडिएटली फॉर सम टाइम More question are there? Yeah, I can see there are some question. What has to be eaten in the morning for breakfast for people who are suffering from diabetes and thyroid? See, for diabetes, as I said, the processed khana kisi bhi cheez ke liye nahi chahiye. Diabetes diet can be normal food. कोशिश कीजिए मैदा नहीं खाना है हमें ब्रेड का सेवन कम कीजिए अगर होल ग्रेन ब्रेड है तो थोड़ा खा सकते हैं अदरवाइज होल ग्रेन नहीं प्रॉपर जैसे हमारा उपमा पोहा है इडली खा सकते हैं होम मेड डोसा खा सकते हैं आप दाल के चीले खा सकते हैं जिसमें प्रोटीन मिलेगा आपको मूंग दाल का या मिक्स दाल का चीला खा सकते हैं दैट विल प्रोवाइड इनफ गुड क्वालिटी ऑफ प्रोटीन इन द ब्रेकफास्ट एंड साथ में कोशिश कीजिए कि आप दही या दूध अगर टॉलरेट होता है तो दूध या छाछ ले सकते हैं जिनको डायबिटीज कंट्रोल्ड है वो अब डिपेंड करता है आपके पूरे दिन में आप कैसे पूरे दिन की डाइट बना के कैसे फॉलो करें अदरवाइज एक सर्विंग ऑफ फ्रूट भी खा सकते हैं वन सर्विंग इज द साइज ऑफ अ टेनिस बॉल तो वन सर्विंग फ्रूट भी ले सकते हैं जैसे चार पांच छोटे क्यूब्स ऑफ पपाया भी ले सकते हैं अपने ब्रेकफास्ट में साथ में ओट्स खा सकते हैं ओट्स का चीला भी खा सकते हैं दैट इज ऑल्सो होलसम एंड गुड हेल्दी जवार का चीला खा सकते हैं सो आप मिक्स एंड मैच करके ये ब्रेकफास्ट ले सकते हैं एक क्वेश्चन और है सारिका जी का फॉर वेट मैनेजमेंट व्हिच वन इज गुड रोटी और राइस प्लीज एक्सप्लेन बोथ आर गुड सारिका जी दिस इज अ मिथ दैट रोटी खाने से वजन बढ़ेगा या राइस खाने से बढ़ेगा इट इज अबाउट होल डे पूरे दिन आप किस तरह अपने खाने को बैलेंस कर रही है और कितनी एक्सरसाइज कर रही है कितना कैलोरी डेफिशिएंट क्रिएट कर रही है ऑब्जेक्टिव ये है कि हम जो एक्सरसाइज करते हैं उसमें कितना कैलोरी बर्न होता है और सारे दिन में हमारी जो डाइट है उसमें कितनी कैलोरी आ रही है उसको मैनेज करना जरूरी है तब जाके वेट लॉस दिखता है चाहे रोटी खाए चाहे नहीं खाए चाहे राइस खाए नहीं खाए या कितना खाए वो इम्पैक्ट नहीं करता वो डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है हाइट क्या है वर्कआउट लेवल क्या है आपकी लाइफ स्टाइल क्या है उसके बाद ही बता पाऊंगी कि कितनी रोटी खाइए और खाइए कि नहीं खाइए या राइस खाइए तो कितना खाइए जनरली कार्बोहाइड्रेट का गुड सोर्स है रोटी या राइस दोनों ही खाना चाहिए बट कोशिश कीजिए कि आपके प्लेट का एक तिहाई एक चौथाई हिस्सा राइस या रोटी हो आधा हिस्सा प्रोटीन हो सॉरी आधा नहीं एक चौथाई आपने राइस या रोटी बोला एक चौथाई आपका प्रोटीन हो और जो बाकी आधा हिस्सा है वो फलों और सब्जियों के साथ हो और साथ में दही हो एक प्लेट की डेफिनेशन ऐसे होती है ना ब्रॉडर में स्पेक्ट्रम सो आप उस हिसाब से भी अपनी प्लेट डिफाइन कर सकती हैं अगर प्लेट को चार हिस्से में बांटे एक हिस्सा आपका रोटी या राइस एक हिस्सा दालें और बाकी जो दो हिस्से हैं उसमें दही सब्जियां एंड फ्रूट्स हाउ मेनी मील्स अ डे डेली आइडियली इट डिपेंड्स कुछ लोगों की लाइफ स्टाइल है सुबह जल्दी उठते हैं रात को देरी तक सोते हैं काम ज्यादा है तो उनके लिए 5 से 6 मील भी चाहिए जिन लोग टाइम से उठते हैं सपोज 6 बजे उठ गए रात में 10 बजे तक सो गए और उनकी दिनचर्या जैसी उसमें 4 से 5 मील 3 मील भी कुछ लोग खाते हैं
कुछ लोग इंटरमीडिएट फास्टिंग करते हैं तो 3 मील खाते हैं. सो ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी क्या लेती है. ये ध्यान रखिएगा कोई एक फॉर्मूला सबकी बॉडी में फिट नहीं करता. योर बॉडी इज योर ओन. सो आपके हिसाब से कस्टमाइज करना पड़ता है मील. साधारणतः 3 से 5 मील डिपेंड करता है क्या लाइफस्टाइल और कितनी देर आप जगे हैं उस पर डिपेंड करके 3 से 5 मील. नेक्स्ट क्वेश्चन है, माई एज इज 50. Since last 3 to 4 months, many burping, dakar and little chest pain, which may be reason of solution. What may be the reasons? This is a pure case of acidity, sir. Indigestion and acidity. This burping ya khatti dakar aana acidity ki bahut hi chronic and simple sign hai. Gases banti hai, acid ban rahe hain, jisse gas form hoti hai aur usse aapko khatti dakar aati hai. Kya hota hai? Jo gas ban ke upar ki taraf push karti hai. Hamare gale mein khane mein jo food pipe hai, uska jo tarika hai khana hum jab khate hain, wo niche ki taraf khane ko dhakelta hai. Aur ek patli si jhilli hoti hai, muscular film hoti hai, jo khane ko ek tarfa jaane deti hai. Kyunki hamare body mein regular acidity ban rahi hai, wo acid usko corrode karta hai, jisse ki wo jo khane jo acid hai upar ki taraf aata hai, jisko hum khatti dakar kehte hain. That is a reflux, acidic reflux. So, इसके लिए भी आपको मैंने बताया, सबसे पहले खाने का तरीके पे ध्यान दीजिएगा. जो धीरे धीरे चबा के खाने बताया था, ध्यान रहे हर निवाले को, छोटा निवाला ले और धीरे धीरे चबा के खाएं. और तब तक खाएं जब तक कि आप 80-85% फुल है, 100% नहीं. 100% फुल मतलब ओवर ईटिंग. थोड़ी सी जगह छोड़िए, पूरा फुल नहीं होना है, लगभग फुल होना है. थोड़ी सी जगह खाली पेट रहिए, 10 मिनट बाद देखिएगा भूख नहीं लगेगी. अगर खाते वक्त 100% हो गया मतलब यू हैव ओवर ईटन. खाना खाने के बाद मन करता है थोड़ी देर रेस्ट करें या लाई डाउन करें. व्हाई? बिकॉज वी यूजुअली एंड अप ओवर ईटिंग. सो खाना हल्का खाएं, भर पेट कभी ना खाएं. 80-85% तक खाएं, देखिएगा एसिडिटी की शिकायत कम होने लगेगी. और धीरे धीरे चू करके खाइए और खूब सारा पानी पीजिए. और खाने के बाद बैठिए मत, आधी पौना घंटा टहलिए. Yes, we can. We need to work it out. Let's say. Yes, you can later on post me the questions. Okay. Yes. Okay. I would like to have a picture. Possible? Is it possible to have a group picture? Whoever the attendees are. Yes. Can you get done some pictures done so that later on you can share with me? Hi. What's your name? Some girl just entered the screen. Hey girl. मुझे बोल रहे हैं मुझे आना है नहीं है. Okay. You look so different. Yeah, because picture भी फट फट के आ रही है थोड़ी, सिर्फ कलर दिख रहा है ज्यादा, फेस क्लियर नहीं है. पिक्सल्स कुछ प्रॉब्लम है यहाँ पे. टाइम एंड इन सिंगापुर यू कैन अंडरस्टैंड दिस इज 3 hours डिफरेंस बट सी इज मैनेजिंग. सो आई एम रियली ग्रेटफुल टू हर. And she so proactively taken all the question. I'm watching since 1 hour, but yes. she didn't feel any frustration that people are asking so many questions even after the session. Each thing she explained very well. So I'm really glad and I feel very happy. And I would like to tell everybody that Minu's jo daughter hai, wo under 19 Indian team ke liye khel rahi hai. इंडिया नहीं है, वो सिर्फ स्टेट लेवल खेल रही है. इंडिया दूर है. सॉरी. तो प्रिपेयर करने को अकेले यहाँ इंडिया में रहती हैं एंड वो हस्बैंड वाइफ और सिंगापुर. अभी कोविड के लिए शायद सीज इन सिंगापुर. तो इट इज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर अस कि हमारा इंडिया का ब्रीड जहाँ भी रहता है इंडिया के लिए हमेशा डेडिकेटेड रहता है. तो आई रियली वॉन्ट टू गिव वोट ऑफ थैंक्स टू यू. एंड हम चाहेंगे कि ऐसे लोग आपसे जुड़े रहें, आप ऐसी सबकी मदद करें और हम लोग जल्दी COVID-19 से निकल जाए. एब्सोल्युटली. थैंक यू सो मच. और कोई और भी सेशन करना हो फ्यूचर में ना किसी भी हेल्थ इश्यूज के ऊपर, फील फ्री टू कनेक्ट. ठीक है? कोई भी सेशन. श्योर. बिकॉज आई रियली अंडरस्टैंड ये सीए वगैरह
होते हैं ना सिर्फ नंबर से काम करते हैं, हेल्थ के बारे में जीरो होते हैं। मारवाड़ी हूँ मैं भी ना, हाँ जी नहीं मैं किसी से शर्मा के नहीं बोल रही हूँ, मैं भी मारवाड़ी हूँ, मेरे घर में फैमिली में बहुत सीए हैं, सबके साथ एक ही प्रॉब्लम है, हमें सिर्फ नंबर्स आते हैं और उसके अलावा कुछ समझ नहीं आता। एनीवेज पोस्ट योर क्वेश्चंस जो भी बच गए हैं, आई वुड लव टू आंसर देम लेटर ऑन, एंड एब्सोल्युटली फील फ्री टू कनेक्ट इफ यू नीड एनी पर्सनल एडवाइस और गाइडलाइंस, बिकॉज आई कैन सी देयर वाज लॉट ऑफ पर्सनल क्वेश्चंस व्हिच आर एक्चुअली डिफिकल्ट टू आंसर लाइक दिस इन अ जनरल वे, फॉर देम टू गेट बेनिफिट टू गेट अ रियल डिफरेंस I need to discuss with them and understand their lifestyle, their food habit, and their health issues and reports also, so that they can get benefit, real benefit in terms of like any changes in their health. So thank you so much, and please share the pictures with me. I would like to place a post on my Facebook and LinkedIn, and I would appreciate if some of you can really put forward your comments. Sure, ma'am. Sure. WhatsApp group pe bhi aapko saath jodenge. नहीं व्हाट्सएप ग्रुप, ओके तो मेल या कम्युनिकेशन कर सकते हैं इंडिविजुअली, एवरीबॉडी कैन, बिल्कुल बिल्कुल। इट इज वेरी नाइस सेशन विनोद जी, बहुत बढ़िया लगा आपको देख के, बहुत ही अच्छा लगा, थैंक यू सो मच। थैंक यू, यू आर ऑलरेडी अ मोटिवेटर, सच अ सुपर मोटिवेटर, तो आगे हमें कुछ बोलना नहीं है, हमें सबको पता है, तो आपके तो पोस्ट पढ़ के कोई भी पढ़ता है ऐसे इन्फ्लुएंस्ड हो जाता है। इट्स रियली ग्रेट टू कनेक्ट विद यू गाइस, let's hope to see some more discussions, some more seminars like this on web. Okay, stay safe. Sure, stay well. Sure. Okay, bye everybody. Bye. Namaskar. Thank you. Thanks. Thank you all the participants for active participation. Thank you. Thank you, Bafna ji. Thank you. Thank you, Sarika ji. आज गिरी सावरिया सर की क्लास से है, सावरिया से वही याद हो गए।